Okay, assalamu alaikum. Let's start. We will talk about basically viscously damped system. We'll continue talking about that. Or isme hame actually sirf ek do slides aur karni. Then we'll complete this thing and then we'll start an associated topic. Basically, hum abhi is lecture mein move nahi karenge kisi naye topic pe. The next topic it's basically a continuation of viscously damped system, but wo ek एक मतलब यूनिक सा टॉपिक है विच आई प्लेस इन अ सेपरेट टॉपिक सो दैट यू कैन एक्चुअली डिस्टिंग्विश ताकि वो क्लियरली आइडेंटिफाई हो जाए कि दिस इज अ टेक्निक है वो बेसिकली एंड वी नीड टू टॉक अबाउट दैट. ठीक, वी विल फिनिश दैट इंशाल्लाह अर्लियर देन टू लेक्चर्स, सो वी माइट स्टार्ट द नेक्स्ट टॉपिक एज वेल. वो बहुत ही छोटी सी चीज है, देर आर जस्ट one concept and a couple of numericals that we need to talk about. We'll do that very quickly. Abhi jo humne kaam kiya hua hai pichle lecture mein, we said ke we have three different types of viscously damped system. Under damped hote hain, critically damped hote hain, over damped hote hain. There's a fourth type jo ki undamped hota hai. Abhi mere paas kal ek question tha, question and session tha section A ka. Usme ek question aaya tha ki we are not actually doing a lot of numericals, तो उसकी कुछ the student asked कि मुझे कुछ numericals दे दें ताकि मैं practice कर सकूँ. But the point is कि this part of the course is the theoretical foundation. इसमें numericals बहुत ज़्यादा नहीं आएंगे. Numericals will come, ठीक है, numericals अभी they will start coming up. But we won't be covering numericals like we do in courses like dynamics or machines, this type ke us tarah ke numericals isme nahi hote ki you just keep on doing numericals. This course has both components which are very equally important. Iski jo theoretical foundation hai wo bhi utni important hai jitne numericals hai. And may probably numericals is not even a good term because we won't, a lot of times we won't even have numbers. Hum constants ki form mein aur symbols ki form mein cheezon ko solve kar rahe ho. ठीक है, तो इन दिस टॉपिक्स जो हमने दो टॉपिक किए हैं, टॉपिक नंबर्स 6 and 7, इन दोनों टॉपिक्स में द पार्ट विच यू शुड फोकस ऑन रियली इज हाउ टू आइडेंटिफाई सिस्टम्स करेक्टली. दैट्स क्रूशियल. आपको ये आना चाहिए कि सिस्टम्स को आप कैसे आइडेंटिफाई कर सकते हैं. अगर मैं आपको कोई भी इक्वेशन दे दूं एंड आई गिव यू सम इनिशियल कंडीशंस एंड आई आस्क यू टू राइट द इक्वेशन, योर जॉब बिकम्स आइडेंटिफाइंग द सिस्टम करेक्टली सो दैट आपको उसका करेक्ट सॉल्यूशन पता चल जाए. क्योंकि सॉल्यूशंस अब हमारे पास हैं, ठीक है, हमारे पास अनडैम्प्ड सिस्टम का सॉल्यूशन भी है, हमारे पास तीनों तरह के डैम्प्ड सिस्टम के सॉल्यूशंस भी हैं. योर जॉब इज टू एक्चुअली जस्ट प्लग इन द इनिशियल कंडीशंस एंड दैट्स इट. तो आपको जो काम करना है, जिस चीज में भी आपको फोकस करना है, वो ये है, एक तो जो कॉन्सेप्चुअल चीजें हैं वो तो आपने करनी है. आपको सारी अंडर डैम्प सिस्टम, डैम्प सिस्टम के टाइप्स की डिस्टिंग्विश करना आना चाहिए. आपको रूट्स के जो रिलेशनशिप है, कौन सा रूट कॉम्प्लेक्स है, कौन सा रियल एंड रिपीटेड है, अगर रूट्स पता चल जाए तो कैन वी प्रिडिक्ट द टाइप ऑफ रिस्पॉन्स, इस टाइप की चीजें आपको आनी चाहिए. दूसरी चीज ये कि इफ आई जस्ट गिव यू, इफ आई जस्ट राइट एन इक्वेशन, कैन यू फ्रॉम दैट इक्वेशन write the response of the system. So that is something which you should be able to do. For example, let me just come here and write something here. For example, let's say कि हमने एक equation यहाँ पे equation मैंने लिख दिया. Now this equation I don't even know कि मैंने ये बस एक random equation लिख दी. So I don't even know okay whether this equation what type of solution this equation is going to have, but that's your job now. So if you have something like this, the first thing you should be able to tell immediately that this is a damped system. Why? Because there is a velocity term coming up. If you remember, hamare paas do tarah ki equations thi, x square dot plus omega n square x equals to 0 thi, aur dusri thi x square dot plus 2 zeta ओमेगा एन एक्स डॉट प्लस ओमेगा एन स्क्वायर एक्स इक्वल्स टू जीरो. तो जिसमें भी वेलोसिटी आ रहा होता है, दिस इज अ डैम्प्ड सिस्टम. अनडैम्प्ड सिस्टम में सिर्फ एक्सेलरेशन की टर्म होती है और डिस्प्लेसमेंट की टर्म होती है. तो वी इमीडिएटली गॉट द आइडिया दैट दिस इज एक्चुअली है ए डैम्प्ड सिस्टम. देन
What type of damped system? That's the next question. So that question can be answered if you can find out what is zeta. Or zeta nikalne ke liye you have to look at this term and this term. Theek hai, toh from by comparing these two, we know that omega n square is equals to 8. Sahi hai? Which means ki aapka omega n becomes 2 under root 2. And 2 zeta omega n is equals to 2. ठीक है तो basically आपका zeta becomes 1 upon omega n is equals to 1 upon 2 under root 2. ठीक हो गया, this is less than 1. So this turns out to be a underdamped system. अब इसके साथ में of course I would have given you some conditions here. इसको उसी फॉर्म में लिखे, ठीक है. तो if I had given you these two initial conditions, ये भी पता है, ये भी पता है आपको. और मैंने आपको दिया क्या, मैंने आपको इनिशियल कंडीशंस दी और इक्वेशन दी. तो फ्रॉम देयर यू फर्स्ट ऑफ ऑल आइडेंटिफाइड के ठीक है ये डैम्प सिस्टम है. देन यू सेड ओके ये डैम्प सिस्टम है, बट किस टाइप का डैम्प सिस्टम है, उसके लिए हमें जीटा देखना था. तो हमने जीटा निकाला, जीटा लेस देन 1 आ गया, तो ये अंडर डैम सिस्टम है. वंस आई फाइंड दिस, सो आई एम गोइंग टू, व्हेन आई क्लोज दिस थिंग, दिस थिंग इज गोइंग टू गो अवे. तो व्हाट आई एम गोइंग टू डू इज जस्ट रिमेंबर व्हाट वी डिड. तो अंडर डैम सिस्टम के लिए वी हैव अवर सॉल्यूशन, ठीक है, वी हैव अवर सॉल्यूशन, दीज आर द सॉल्यूशंस. A1 और A2 की वैल्यू हमने निकाली हुई है, ठीक है, पिछली साइड में आई गेस, नहीं आगे. So A1 A2 की वैल्यू हमने निकाली हुई है. इफ यू नो योर इनिशियल कंडीशंस, यू नो A1 एंड A2, यू नो द सॉल्यूशंस, आपको हर फॉर्म में सॉल्यूशन पता है. आपको A1 cos प्लस A2 sin की फॉर्म में भी सॉल्यूशन पता है, आपको प्योर sin की फॉर्म में भी पता है, आपको प्योर cos की फॉर्म में भी पता है. व्हिचएवर फॉर्म इज आस्क्ड और व्हिचएवर फॉर्म इफ इट इजंट आस्क्ड, व्हिचएवर फॉर्म यू वांट टू राइट इट इन, आप उसमें इसको लिख सकते हैं. सो दैट्स द बेसिक आइडिया ऑफ व्हाट वी हैव डन इन दिस. एक और जो चीज है वो ये है कि आपको एक दफा इनिशियल कंडीशंस निकालनी होती है. तो फॉर एग्जांपल हमने अनडैम्प्ड सिस्टम में सवाल किया था जिसमें एक ब्लॉक दूसरे ब्लॉक के ऊपर ड्रॉप हो रहा था, एंड वी हैड टू फाइंड आउट द इनिशियल वेलोसिटी एंड इनिशियल डिस्प्लेसमेंट. ठीक है, मैंने अभी एक असाइनमेंट रेडी कर लिया एंड इट्स ऑलरेडी मेड, मैंने अभी तक उसको विजिबल नहीं किया आप लोगों को, आई विल मेक इट विजिबल आफ्टर द क्लास. उसके अंदर सिर्फ 3 सवाल है. एक सवाल हार्मोनिक मोशन से रिलेटेड है, तो वही देर इज जस्ट अ प्रैक्टिस प्रॉब्लम फॉर यू टू एड एक्सपोनेंशियल टर्म्स एंड गेट अ रिजल्ट. एक सवाल डैम्प्ड सिस्टम से रिलेटेड है, सॉल्यूशन से रिलेटेड थोड़ा सा, इट्स यू हैव टू थिंक अबाउट दैट प्रॉब्लम. ठीक है, सिर्फ एक सवाल है, बट इट विल टेक सम टाइम टू एक्चुअली सॉल्व इट बिकॉज वो थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड क्वेश्चन. एंड the third question is will come from the new topic that we'll talk about today. The topic abhi hum dekhenge usme se aayega, wo bhi itna wo topic itna mushkil nahi hai, wo topic bahut straightforward hai. You aur usme numericals, actually numericals aayenge in terms of numbers cheez aayengi, bahut hi fixed strategy hai sawal ko solve karne ki, har dafa wahi use hoti hai. To assignment ke andar ek sawal jo thoda sa complicated hai, baki do jo hai wo relatively straightforward hai. Theek ho gaya, to this is what I had to talk about this. So let me just move forward and go to the part जो हमने आज discuss करना है. हमने face plane representation की बात की थी undamped system के लिए, and we said कि अगर हम अपने displacement of velocity को एक axis बना के, if we start plotting the response of a system, you are going to get different types of responses. ठीक है, और वो अनडैम्प्ड सिस्टम के लिए अलग तरह का रिस्पॉन्स होगा, डैम्प्ड सिस्टम अलग होगा. और डैम्प्ड में भी इफ यू हैव अंडर डैम्प्ड, क्रिटिकली डैम्प्ड, ओवर डैम्प्ड सिस्टम्स, यू आर गोइंग टू हैव डिफरेंट टाइप्स ऑफ रिस्पॉन्सेस. तो इंस्टेड ऑफ फोकसिंग ऑन दिस पर्टिकुलर इमेज हेयर, लेट्स जस्ट जंप इन टू द वेब ऐप, जो कि हमने वेब ऐप हमारे पास है. ठीक है, तो लेट्स गो देयर एंड सी
how we can look at it. ठीक अच्छा एक चीज I want to explain there first. एक चीज जो यहाँ पे explain करने की जरूरत है तो I'll just make a new access system here because I want to actually say something. So this is my x and this is my x dot. एंड मैं टाइम रिस्पॉन्स भी बना रहा हूँ यहाँ पे ठीक है तो टाइम रिस्पॉन्स एक डैम्प्ड सिस्टम का इस तरह का होता है दिस इज टाइम दिस इज एक्स तो व्हाट इज एक्चुअली हैपनिंग कि एक्स आपका पॉजिटिव से नेगेटिव के साइड में ऑसिलेट हो रहा है ठीक है यही बात हमने की थी कि अगर वाइब्रेशंस हो रही हैं देन यू आर योर एक्स इज एक्चुअली फ्लक्चुएटिंग अबाउट द मीन पोजिशन आपकी इक्विलिब्रियम पोजिशन के अबाउट ऑसिलेशन मीन पोजिशन के अबाउट हो रही ठीक है तो दैट थिंग विल ऑल्सो शो अप इन द फेस प्लेन रिप्रेजेंटेशन तो आपका एक्स यहां पे पॉजिटिव है यहां पे नेगेटिव है तो इफ यू हैव एन अंडर डैम्प सिस्टम योर एक्स इज गोइंग टू फ्लक्चुएट बिटवीन पॉजिटिव एंड नेगेटिव फॉर एग्जाम्पल लाइक दिस तो इट इज starting from positive, so your dark black line jo hai, then it becomes negative, then it becomes positive, then negative, then positive. So this is showing this. Ye positive wala jo part hai, this is this side till here. This is the equilibrium position. Ye ab aap wapas is position pe aa gaye. Then you complete this part where you get to negative, and then you become positive again, and this goes on like this. जो ओवर डैम्प्ड और क्रिटिकली डैम्प सिस्टम होते हैं इफ यू रिमेंबर दे गो लाइक दिस एंड दे जस्ट मर्ज ऑन टू द इक्विलिब्रियम पोजीशन विदाउट एनी ऑसिलेशन ऑसिलेशन का मतलब यह है कि अपनी मीन पोजीशन को क्रॉस नहीं करते एंड दैट इज शोन हियर कि आप यहां से शुरू हो रहे हैं एंड यू जस्ट कम टू द इक्विलिब्रियम पोजीशन यू डोंट क्रॉस द एक्सिस टू द अदर साइड यानी कि आपका एक्स नेगेटिव नहीं बन रहा कभी भी या अगर आप नेगेटिव से शुरू कर रहे हैं तो आप पॉजिटिव की साइड पे नहीं आ रहे बेसिकली आप एक ही साइड पे रहते हैं ठीक है तो दैट थिंग वी कैन एक्चुअली सी इन द ऐप एज वेल ठीक है तो अब दिस इज अ रिस्पॉन्स जी के सिस्टम जो है इसमें क्या क्या है हमारे पास इसमें हम दिस इज जस्ट द एक्सिस ये तो एक्सिस है सिर्फ कि आपके जो एम्पलीट्यूड का मैग्नेट को बैलेंस चेक करने के लिए This is omega, ठीक है This is zeta. So zeta can vary from zero and go to minus two. ठीक है तो अगर मैं zero पे रखता हूं बल्कि इसको थोड़ा सा चेंज कर देते हैं ताकि हमें वो अपना इलिप्स वाली शेप नजर आने लगे जो हमने लास्ट क्लास में बात की थी कि वी आर प्लॉटिंग x वर्सेज x डॉट तो इलिप्स प्लॉट होता है और अगर आप एक्स डॉट अपॉन ओमेगा प्लॉट कर रहे हो तो फिर आपके पास सर्कल प्लॉट हो रहा होता है एनीवेज तो द पॉइंट इज कि जब भी अनडैम्प्ड सिस्टम होता है तो द रूट्स आर प्योर इमेजिनरी द रूट्स आर शोन हियर सो आपके रूट्स यहाँ पे लिखे हुए भी आ रहे हैं तो यू हैव जीरो जीरो रियल पार्ट विच मीन्स इट्स अ प्योरली इमेजिनरी नंबर imaginary roots are always present in the form of conjugate pairs so you have two roots which are exactly the same just the sign is changing ठीक हो गया अब एज आई चेंज दिस थिंग इफ आई इंक्रीज दिस डैम्पिंग विल बी इंट्रोड्यूस इन द सिस्टम एज आई इंट्रोड्यूस डैम्पिंग लेट मी जस्ट रिड्यूस दिस सो दैट आई गेट सम ऑसिलेशंस यस सो व्हाट हैपेंस रूट्स को क्या हुआ एज सून एज आई इंट्रोड्यूस डैम्पिंग देर इज अ रियल पार्ट इन द सिस्टम ठीक है रियल पार्ट आ गया जब तक आपके रूट्स कॉम्प्लेक्स है यू हैव वाइब्रेशंस इन द सिस्टम जैसे ये रूट्स प्योर रियल हो जाएंगे वाइब्रेशन खत्म हो जाएंगे ठीक है तो दिस इज व्हाट वी हैव राइट नाउ रिस्पांस जो है आपका इट इज ऑसिलेटिंग फ्लक्चुएटिंग बट इट इज डाइंग आउट इन टाइम सही यहां पे दैट थिंग इज शोन इन द फॉर्म ऑफ स्पाइरल सही है और इसकी इनिशियल कंडीशन हम यहां से सेट भी कर सकते हैं तो आई कैन सेट माई इनिशियल कंडीशन आई कैन सेट एनी थिंग एंड माई spiral is going to be modified based on that because the spiral is only showing my displacement and velocity curves and I can play this thing to actually see ki how both of them are changing in time theek ho gaya to ek to ye cheez hame samajh mein aa gayi ki we are showing the same thing in both the figures
I can keep on increasing zeta. What happens when I increase zeta to 1? As soon as I increase zeta to 1, what happens is ke aapke paas system ke andar vibrations khatam ho gaye because you get to a critically damped point. ठीक है, क्रिटिकली डैम्प्ड पॉइंट में जो रूट्स होते हैं दे आर रियल एंड रिपीटेड, सो यू हैव रियल एंड रिपीटेड रूट्स, द सेम नंबर इज रिपीटेड ट्वाइस. सही है, द रिस्पॉन्स दैट यू आर सीइंग हियर इज नॉट क्रॉसिंग द अदर साइड ऑन द एक्स एक्सिस. एक्स एक्सिस पॉजिटिव है तो एक्स एक्सिस पॉजिटिव पे ही खत्म हो जाते हैं, नेगेटिव एक्स की साइड पे आप नहीं जा रहे. तो वी आर गेटिंग अ रिस्पॉन्स लाइक दिस, वी जस्ट एंड अवर रिस्पॉन्स, वी डोंट गेट एनी ऑसिलेशंस, एंड दिस थिंग इज गोइंग टू कंटिन्यू इफ आई जस्ट इंक्रीज दिस थिंग. तो अगर मैं इसको इंक्रीज भी कर दूंगा आई स्टिल गेट द सेम थिंग. आई हैव नाउ टू रूट्स, दे आर रियल बट दे आर डिस्टिंक्ट, दे आर नॉट रिपीटेड. तो एज सून एज जीटा इंक्रीजेस फ्रॉम 1 यू गेट रूट्स विच आर रियल एंड डिस्टिंक्ट. दिस टेक्स लॉन्गर to come back to its position than critically damped system. तो critically damped system का आप देखें यहाँ पे ये वाली चीज़ पे focus करें. Critically damped system becomes stable, becomes steady state faster than an overdamped system. It takes longer. ठीक है? So this is just something you need to understand. ठीक हो गया? तो एक तो ये वाला point था जो हम I wanted to make. अब इसमें अगर कोई भी question है तो please ask me. Otherwise, I'm going to get back to the slides and see what I have next. Right. So, what I have is basically in this slide, I have plotted a lot of responses here. ठीक है, बहुत सारे responses हैं. ये slide मेरी अपनी भी नहीं है, मेरे professor ने बनाई थी. वो है. The code is there. The interesting thing is कि you can play around with this. So just copy this thing in MATLAB and रीड अबाउट दिस, कि ये क्या क्या सारी चीजें कमेंट्स यहाँ पे लिखे में क्या चीज हो रही है. तो यू कैन जस्ट चेंज ईच थिंग एंड यू कैन प्लॉट. ठीक है, तो दैट दिस विल हेल्प यू टू जस्ट प्ले अराउंड. अच्छी चीज है. स्टार्टिंग फ्रॉम एन अंडर डैम्प्ड सिस्टम, तो वी आर स्टार्टिंग हियर. तो दिस इज द फर्स्ट रिस्पॉन्स वी हैव, जीटा इक्वल्स टू 0.2. आई कीप ऑन इंक्रीजिंग माई जीटा, माई मैक्सिमम एम्पलीट्यूड इज गोइंग डाउन. ठीक है, maximum amplitude is going down, my oscillations are also changing. So the first one is small zeta, which means I have larger oscillations, damping kam hai. Jaise jaise main damping badhata ja raha hu, for example this green one is also under damped, so it starts here, then it goes to the other side, and then still oscillations hai. Red wala still oscillations hai because you're still crossing this zero line ko cross kar rahe hain aap. But as soon as you get to this zeta equals to 1, system has become critically damped, no more oscillations. You just come here and you come to the steady state position without crossing it. So isse upar jo agla purple wali line hai, zeta equals to, that is also the same. Theek hai? So this is basically the three damped responses that we have right now. Sahi? Isko कोई क्वेश्चन हो प्लीज आस्क मी, बिकॉज विल स्टॉप विद दिस पर्टिकुलर टॉपिक राइट नाउ एंड विल स्टार्ट विद अ न्यू वन, व्हिच इज एक्चुअली विस्कसली डैम्प सिस्टम की कंटिन्यूएशन है. कोई नई चीज नहीं हो रही, अंडर डैम्प सिस्टम की बात होगी उसमें सिर्फ, बट विल स्टार्ट अ न्यू टॉपिक. ठीक है, कोई क्वेश्चन इसमें आया अभी तक जहन में तो प्लीज पूछ लें. सर एंगुलर फ्रीक्वेंसी क्यों कांस्टेंट है ओमेगा एन? देखें आपके पास दो पैरामीटर्स है ना, तो आपके पास एक पैरामीटर है 2D सेकंड ऑर्डर सिस्टम के अंदर जीटा, एक पैरामीटर है ओमेगा एन. ठीक है, और बोथ ऑफ देम आर गोइंग टू अफेक्ट योर रिस्पांस. सही, दोनों से सिस्टम अफेक्ट होता है. इस केस में वी जस्ट वांट टू सी द इफेक्ट ऑफ डैम्पिंग ऑन द रिस्पॉन्स. हम सिर्फ चेक करना चाह रहे थे कि डैम्पिंग चेंज करने से क्या होता है, तो हमने सिर्फ जीटा को चेंज किया है. अगर हम ओमेगा का रिस्पॉन्स चेक करना चाह रहे हो, ओमेगा को भी चेंज कर सकते. वी कैन जस्ट लुक एट इट हियर, इफ यू कैन जस्ट लुक एट इट हियर. सो जस्ट, सो दिस इज अ सिस्टम रिस्पॉन्स. ठीक है, जस्ट सी व्हाट हैपेंस व्हेन आई चेंज ओमेगा.
एंड यू आर गोइंग टू गेट अ प्रीटी डिसेंट आइडिया. अगर आप इसको थोड़ा सा और से देखते रहे, व्हाट यू विल फाइंड आउट, चेंजिंग ओमेगा डज नॉट एक्चुअली चेंज द नंबर ऑफ ऑसिलेशंस बिफोर स्टेडी स्टेट. नंबर ऑफ ऑसिलेशंस सेम है, ठीक है, सिर्फ स्ट्रेच हो रही है, आपकी पूरी वाइब्रेशन स्ट्रेच हो रही है ना. The peaks, the first peak, the second peak, the third peak on here are remain the same in when I change omega. सब कुछ सेम हो रहा है, सिर्फ आपकी पूरी चीज जो स्ट्रेच आउट होगी. तो जो ओमेगा इज रिलेटेड टू मेनली द टाइम, ठीक है, ओमेगा का जो इफेक्ट है वो टाइम के ऊपर है, कितना टाइम आपके सिस्टम को लग रहा है इन ऑर्डर टू कम्प्लीट वन ऑसिलेशन. बट द नंबर ऑफ ऑसिलेशन यू कम्प्लीट and the amplitude of those oscillations are dependent on zeta. अगर मैं zeta को change करूँगा for a particular omega n, तो you see that the actual response is changing. अब time पे कोई फर्क नहीं पड़ा. Yes sir. जो peak यहाँ पे आ रही है वही वो peak यहाँ पे आ रही है. Only the amplitudes are changing. ठीक है. सही. तो this is the both the parameters have different effects. तो आपके पास ओमेगा का जो इफेक्ट है वो टाइम से रिलेटेड है और जीटा का जो इफेक्ट है वो एम्पलीट्यूड से रिलेटेड है. दिस इज बेसिकली व्हाट. ओके सर. सही है. तो लेट्स स्टॉप दिस वन एंड लेट्स जंप इनटू आवर नेक्स्ट टॉपिक. दिस इज एक्चुअली अ लॉट मोर प्रैक्टिकल. ठीक है. दिस इज कॉल्ड लॉगरिथमिक डिक्रीमेंट. इसकी लैब तो नहीं की अभी आप लोगों ने? लैब की नहीं सर. नहीं, अभी नहीं. ठीक है. वैसे जाहिर है कि लैब तो नहीं हो पा रही, बट थ्योरी वाला पार्ट तो ऑफ कोर्स कवर हो सकता है, तो वो अभी तक इन्होंने नहीं कराया. राइट. तो ओके, व्हाट वी डू इन दिस इज बेसिकली इसका ऑब्जेक्टिव क्या. ऑब्जेक्टिव इसका ये है कि एक तो हमें ये पहले देखना है कि लॉगरिथमिक डिक्रीमेंट होता क्या, बट मोर इम्पॉर्टेंटली हाउ दिस कैन बी यूज. दिस इज समथिंग विच यू कैन एक्चुअली यूज टू फाइंड द पैरामीटर्स ऑफ योर सिस्टम बाय एक्सपेरिमेंट. और ये एक्चुअली चीज यूज हो सकती है एंड यू आर गोइंग टू यूज दिस व्हेनेवर यू गेट टू एक्चुअली परफॉर्म द लैब्स. जो भी हमने पूरा उसको तरीके से डिजाइन किया था एक्चुअली कि हम हर टॉपिक के साथ उसकी लैब उसी वीक में कराते रहे, बट ऑफ कोर्स ऑल ऑफ दैट हैज completely disappeared. तो ठीक है. अगर आप किसी भी सिस्टम का टाइम रिस्पॉन्स को मेजर करें तो यू कैन टाइम रिस्पॉन्स को मेजर करना इज रिलेटिवली स्ट्रेट फॉरवर्ड. डैम्पिंग मेजर करना आसान. हाउ विल यू एक्चुअली मेजर डैम्पिंग? डैम्पिंग को स्टिफनेस मेजर करना इज फाइन. आप स्टिफनेस मेजर करने के लिए यू कैन यूज वेट्स और समथिंग. आप डिफरेंट वेट्स हैंग कर सकते हैं एंड यू कैन सी द डिफ्लेक्शन for each weight and then you can do some sort of curve fitting and find out ki kya stiffness hai. That's fine. Mass measure karna is pretty straightforward, but damping measure karna is not straightforward because damping by definition requires motion. Agar system mein velocity nahi hogi to damping ka koi it doesn't really have an effect. Damping ka koi effect nahi hoga aapke system ke upar without a velocity. So it becomes very difficult to actually measure damping in the system. ठीक हो गया. तो damping measure करने का जो तरीका हम लोग adopt करते हैं, that method is using this logarithmic decrement concept. और उसका तरीका ये होता है कि if you have a response like this, so let's assume कि हमने एक हमारे पास dynamic system था, उसका हमने we have to find out how the system is behaving. So what we are going to do is we are going to give it some initial conditions, let it vibrate, and we'll measure the displacements or velocities or acceleration, whatever you can measure. ठीक है. Does not need to be only displacement. ये x की जगह पे x dot हो या x double dot हो, it's perfectly all right. आपने बस उसका response को measure करना है. आपने response को measure कर लिया, let's say. अब response को measure करके हमें क्या क्या information इसके अंदर से मिली है. इसमें से हमें मिला ये कि हमें एक तो time period की information मिलेगी. Because the time it takes to complete one oscillation is the damped time period and it is related to the damped velocity. ठीक है. Just remember कि हम damped system की बात करते हैं तो omega d की बात होती है and this is equals to omega n into 1 minus zeta square.
पीछे वाले केस में जब हम ये अब जब हम वेबसाइट पे वेब ऐप में देख रहे थे कि ओमेगा चेंज एन चेंज करने से टाइम चेंज हो रहा था, बिकॉज ओमेगा डी में ओमेगा एन डायरेक्टली रिलेटेड है, ठीक है, जीटा कॉन्स्टेंट था, तो जैसे ही ओमेगा एन चेंज करते थे तो आपका डैम्प्ड टाइम पीरियड चेंज हो रहा था, तो दिस वॉज वॉट वॉज इफेक्टिंग इट देयर. अब हमारे पास इस रिस्पॉन्स में क्या क्या चीजें, हमारे पास इस रिस्पॉन्स में बहुत सारी पीक्स है, तो देयर इज अ फर्स्ट पीक, सेकंड, थर्ड, फोर्थ, फिफ्थ, सिक्स, सेवंथ, एट, इस तरह की आपके पास पीक्स है, ठीक है, तो वी लेबल दीज पीक्स. द फर्स्ट पीक इज कॉल्ड एक्स वन एंड देन एक्स टू एंड देन एक्स थ्री. द पीक्स ऑन द अदर साइड आर ऑल्सो लेबल्ड, सो दिस बिकम्स एक्स 1.5, 1 और 2 के बीच में, ठीक है, 2 और 3 के बीच में जो पीक आ रही है दिस बिकम्स एक्स 2.5, एंड वी आर गोइंग टू यूटिलाइज द एम्पलीट्यूड्स हियर, जो भी मैग्नीट्यूड यहाँ पे बन रहा है कि फॉर एग्जाम्पल एक्स वन एक्चुअली है कितना, एक्स टू है कितना, एक्स थ्री है कितना, वी कैन यूज दिस टू एक्चुअली फाइंड आउट व्हाट्स द डैम्पिंग इन द सिस्टम, ठीक है, तो लेट्स सी हाउ वी डू दैट. तो फर्स्ट थिंग वी कैन डू इज लेट्स जस्ट के हम ये जो हमने सारी बातें तो हमने ऑलरेडी कर ली है कि हम लोग एक्सपेरिमेंटली डिटरमिन कर सकते हैं, विल जस्ट गो ऑन. हमें पता है कि हमने विस्कसली डैम्प्ड सिस्टम का सॉल्यूशन निकाला, एंड वी जस्ट सॉ दिस टुडे एज वेल. हमने कहा हमारे पास सॉल्यूशन जो है वो तीन डिफरेंट फॉर्म्स में हमने लिखा था, हमने ए वन कॉस प्लस ए टू साइन की फॉर्म में लिखा था, फिर हमने प्योर साइन की फॉर्म में लिखा था, प्योर कॉस की फॉर्म में लिखा था, उनमें से हमने प्योर कॉस वाला सॉल्यूशन यहाँ पे लिख लिया. आप प्योर साइन वाले भी ले लेंगे, दिस विल वर्क. साइन प्लस कॉस वाले में ये डेरिवेशन थोड़ी सी मुश्किल हो जाएगी, तो इट्स इजियर टू जस्ट पिक अ प्योर साइन फंक्शन और प्योर कॉस फंक्शन टू एक्चुअली डू व्हाट वी वांट टू डू हियर, ठीक है. एनी पीक दैट वी हैव, फॉर एग्जांपल दिस पीक एक्स फोर इज अकरिंग एट टी फोर, तो मेरे पास जो भी इक्वेशन है अगर मैं उसमें टी फोर डालूंगा तो आई एम गोइंग टू गेट एक्स फोर, ठीक है ना, क्योंकि x के हमें पास टाइम रिस्पॉन्स अवेलेबल है ना, तो वी हैव x ऑफ t अवेलेबल, तो मैं कोई भी टाइम डालूंगा उस टाइम के ऊपर x की क्या वैल्यू मुझे पता चल जाएगी. तो अगर मुझे पहली दो पीक्स चाहिए, तो इफ लेट्स से आई वांट x1 एंड x2, तो आई जस्ट पुट द टाइम्स फॉर x1 एंड टाइम फॉर x2, t1 और t2 डालूंगा, तो आई एम गोइंग टू गेट दीज रिस्पॉन्सेज. अब ये मुझे, अब हमारा ऑब्जेक्टिव इवेंचुअली है कि हम इनको एक्सपेरिमेंटली मेजर करें, ठीक है, और उनसे हम बाकी क्वांटिटीज को निकालें. तो अभी हम फॉर्मूला लिख रहे हैं x1 x2 का, बट x1 x2 हम कैलकुलेट नहीं करेंगे, x1 x2 हमें इवेंचुअली पता होगा एक्सपेरिमेंटली, और उससे हम बाकी चीजों को कैलकुलेट कर रहे होंगे, ठीक है. और उसका तरीका ये होता है कि लेट्स सी कि हम इसको आगे ड्राइव कैसे करते हैं. अगर मुझे x1 x2 का रेशियो लेना है, रेशियो ले सकते हैं, सी से सी कैंसिल हो जाएगा, आई एंड अप विद दिस, ठीक हो गया. अब यहां पे सी दिस कि अगर मेरे पास कॉस, लेट्स से कॉस जीरो डिग्रीज है, दिस इज इक्वल्स टू कॉस 360 डिग्रीज, ठीक है, तो अगर मेरे पास कॉस थीटा है तो दिस इज गोइंग टू बी इक्वल्स टू कॉस थीटा प्लस 360 डिग्रीज. 360 डिग्रीज कह रहा हूं मैं, उसको 2 पाई भी लिख सकता हूं, ठीक है. जब हम कहते हैं ना कि एक ऑसिलेशन कंप्लीट हो गई है, दिस वन ऑसिलेशन मींस कि आपका जो थीटा की वेरिएशन है वो 2 पाई आ रही है, ठीक है. बिकॉज इफ यू रिमेम्बर हमने इनिशियली शुरू में बात की थी कि हम लोग रोटेटिंग वेक्टर्स बना सकते हैं, ठीक है, एंड दिस थिंग वाज रिटन एज, सो इसको ऐसे करना पड़ेगा, e की पावर i थीटा, एंड दिस थिंग इज इक्वल्स टू cos थीटा प्लस i sin थीटा. दिस रोटेटिंग वेक्टर विल इवेंचुअली टर्न 360 डिग्रीज एंड कम बैक हियर अगेन, ठीक है ना. तो जो भी इस रोटेटिंग वेक्टर की वैल्यू अभी है, जो पोजीशन इसकी अभी है, यही एग्जैक्ट पोजीशन इसकी आफ्टर 2 पाई भी होगी, जब ये पूरी एक रेवोल्यूशन कंप्लीट कर लेगा उसके बाद भी इसकी एग्जैक्टली यही पोजीशन होगी. और अगर मैं इस चीज को इन टर्म्स ऑफ कोसाइन देखूंगा, कोसाइन इज अ रियल पार्ट, तो इट विल गो लाइक दिस. तो फ्रॉम दिस पीक टू दिस पीक दिस थिंग इज एक्चुअली 2 पाई,
ठीक है, बिकॉज यू हैव कंप्लीटेड वन साइकिल एंड यू कम बैक टू द सेम पोजिशन अगेन, सही हो गया। सेम चीज यहां पे भी अप्लाई करेंगे अब हम, क्योंकि हम कह रहे हैं कि दोनों पीक्स है, एक्स वन और एक्स टू आर पीक्स, दिस मीन कि यहां पे आपकी एक रेवोल्यूशन कंप्लीट हो गई है, ठीक है। तो व्हाट दिस मीन्स इज कि यू कैन इंस्टेड ऑफ टी टू यू कैन से कि टी टू इज इक्वल टू टी वन प्लस द डैम्प्ड टाइम पीरियड, ठीक है। आप एक फ्रॉम टी वन टू टी टू आपकी एक ऑसिलेशन कंप्लीट हुई, तो दिस बिकम्स योर डैम्प्ड टाइम पीरियड, टी टू टू थ्री में लिखा हुआ भी है ये चीज को, ठीक है। ये चीज ट्रू हो गई, एंड सिंस वन टाइम पीरियड इज कंप्लीटेड तो कॉस इज एग्जैक्टली एट द सेम पॉइंट, जो कॉस की वैल्यू होगी एक टाइम पीरियड के बाद एग्जैक्टली सेम हो जाएगी बिकॉज टू पाई रेवोल्यूशन कंप्लीट होंगे। तो आपका जो टी वन पे कॉस की वैल्यू है वही टी टू के ऊपर कॉस की वैल्यू होगी। होपफुली दिस पॉइंट इज क्लियर, बिकॉज कॉस इज साइक्लिक, साइन इज साइक्लिक, तो हर टू पाई के बाद ये चीज साइकिल रिपीट हो रहा होता है। तो अगर एक साइकिल कंप्लीट हुआ है तो वी हैव द एग्जैक्ट सेम वैल्यू ऑफ कॉस जो कि हमारी पहले थी, ठीक है। ये वाली चीज भी हो गई, विच बेसिकली मीन्स के जो आपकी कॉस की दो टर्म्स आ रही हैं दे विल कैंसिल आउट बिकॉज दे आर द सेम, ठीक है। तो कॉस कैंसिल हो गया, कॉस कैंसिल हो गया, तो वी एंड अप विद ओनली द टू एक्सपोनेंशियल टर्म्स, ठीक है। दो एक्सपोनेंशियल टर्म्स बची, इन दो एक्सपोनेंशियल टर्म्स में भी व्हाट वी कैन डू इज वी कैन से टी टू इक्वल्स टू टी वन प्लस टी डी, ठीक। और सिंस पावर्स के अंदर अगर सम हो रहा हो तो इट कैन बी स्प्लिट इनटू टू डिफरेंट एक्सपोनेंशियल्स, तो एसेंशियली व्हाट वी हैव हियर इज ई की पावर माइनस जीटा ओमेगा एन टी वन डिवाइडेड बाय ई की पावर माइनस जीटा ओमेगा एन टी वन ई की पावर माइनस जीटा ओमेगा एन टी डी, ठीक है। हमने इसमें ब्रेक कर दिया, टी वन से टी वन वाली टर्म को कैंसिल कर दिया, माइनस एक्सपोनेंशियल में आ रहा था ऊपर जाके पॉजिटिव हो गया, एंड दैट इज रिटन हियर, ठीक। तो अब हमारे पास एक रिलेशनशिप आती जा रही है विच इज बिटवीन एक्स वन एंड एक्स टू एंड जीटा ओमेगा एन एंड टी डी। अब आपके पास तीन पैरामीटर्स हैं इस इक्वेशन में, अगर मैं एक्स वन और एक्स टू मेजर कर लूं तो आई हैव दिस एक्सपोनेंशियल अवेलेबल। अब इस एक्सपोनेंशियल को रिमूव करने के लिए व्हाट वी कैन डू, वी कैन टेक द लॉग बेसिकली। तो अगर मैं लॉग ले लूंगा तो आई गेट टू व्हाट आई एक्चुअली कॉल द लॉगरिथमिक डिक्रीमेंट, ठीक है। डिक्रीमेंट इसलिए कह रहे हैं बिकॉज एक्स टू इज स्मॉलर देन एक्स वन, तो इट इज एक्चुअली रिप्रेजेंटिंग अ डिक्रीज इन द एम्पलीट्यूड्स, ठीक है। और लोगैरिथमिक इसलिए बिकॉज हमने इस रेशियो जो हमने लिया हुआ था एक्स वन और एक्स टू का, इसका हमने लॉग ले लिया, ठीक है। तो दिस क्वांटिटी डेल्टा इज एल एन एक्स वन डिवाइडेड बाई एक्स टू। एक्स वन एंड एक्स टू डू नॉट नीड टू बी द फर्स्ट टू पीक्स, दे कैन बी एनी कंजेकेटिव पीक्स, कोई सी भी दो कंजेकेटिव पीक्स होंगी दे विल वर्क फॉर अस। एंड जस्ट इन अ फ्यू मोर स्टेटमेंट्स वी आर गोइंग टू डिफाइन दिस क्वांटिटी इन टर्म्स ऑफ पीक्स विच आर सेपरेट फ्रॉम ईच अदर, यानी कि पांच पीक्स के बाद कोई पीक आ रही है उसकी टर्म में हम डेल्टा को डिफाइन कर सकते हैं, वी विल डू दैट एज़ वेल। राइट नाउ कोई सी भी दो कंसेक्यूटिव पीक्स है दे कैन बी एक्स वन एंड एक्स टू। सो इफ आई हैव दिस, दिस कैन बी माई एक्स वन एंड दिस कैन बी माई एक्स टू, दिस इज परफेक्टली ऑल राइट। राइट, तो लेट्स कंटिन्यू फॉरवर्ड। हमने ये बात की कि हमारे पास लॉगरिथमिक डिक्रीमेंट जो है that's defined as ln x1 divided by x2. अब what can we do? तो जब हमने log लिया तो हमारे पास exponential से log cancel हो गया and we end up with delta which is ln x1 upon x2 equals to this thing that is appearing in the power here, जो पर power में चीज आ रही थी zeta omega and td, that's written here. तो delta is equals to this. अब वी कैन इवन सिंप्लीफाई दिस फर्दर बाय प्लगिंग इन द वैल्यू ऑफ td. जब मैंने td को प्लग इन किया तो TD, we said before, TD is what? TD is 2 pi by omega D. ठीक है, 2 pi by omega D. तो this is the radians, this is radians per second. You divide it, you end up with seconds here. ठीक है, तो time आ रहा है 2 pi by omega से. 2 pi by omega किया, omega D is omega n 1 minus zeta square, omega n से omega n square. Cancel हो गया. That actually brings us to a form which is useful for us. क्यों? क्योंकि now we have a relationship between only
डेल्टा एंड सीटा, तो एक तरफ डेल्टा है और एक तरफ सिर्फ सीटा है, एवरीथिंग एल्स इज अ कांस्टेंट, 2 पाई एंड 1 आर देयर, तो हमारे पास सिर्फ एक पैरामीटर है जिसका डेल्टा फंक्शन है, दैट इज जीटा, एंड दिस इज एक्चुअली व्हाट मेक्स दिस थिंग वेरी यूजफुल, बिकॉज अगर आप पीक्स का रेशियो मेजर कर लेते हैं, विच इज इजियर टू डू देन डेल्टा, देन एक्चुअली इज सॉरी जीटा, आप डायरेक्टली डैम्पिंग मेजर करने से अगर आप टाइम रिस्पॉन्स लेते हैं और उनकी कोई भी दो पीक्स का रेशियो निकाल लेते हैं, दैट इज डायरेक्टली गिविंग यू जीटा, which means calculation of damping just became a lot easier for us because we can measure it in terms of not a dynamic quantity but actually some simple amplitudes. ठीक है, तो this is what is the use of logarithmic decrement is for us, कि हमारे पास एक simple quantities की term में damping निकालने का एक तरीके का पता चल गया हमको. ठीक है, तो there is a simplification for this which is given in the book. I will discuss this here, but I will say this right now. Use this complete formula every single time. Don't go for the simplified form. That is not applicable everywhere. That might cause you confusion. ठीक है, तो it's अगर zeta बहुत छोटा है तो क्या होगा? So for example, let's just write this out and see. If let's say if zeta is equals to 0.1, then zeta square becomes 0.01. 1 minus zeta square becomes 0.99. And under root 1 minus zeta square will become 0.99 ka root is 0.995 ke kareeb kareeb hota hai. Okay. A very, very small quantity. Okay. A quantity which is very close to 1 actually. Okay. अगर जीटा और छोटा होगा दिस क्वांटिटी विल बी क्लोजर टू 1. जैसे जैसे जीटा बड़ा होता जाएगा वैसे ही क्वांटिटी हमारे पास एक्चुअली छोटी होती जाएगी. ठीक है, इसका डिफरेंस हमारे पास जो 1 से जो डिफरेंस है बढ़ता जाएगा. तो इफ वी कंसीडर द जीटा इज फेयरली स्मॉल देन दिस क्वांटिटी स्टार्ट्स टू अप्रोच 1, विच मींस कि जो डिनोमिनेटर की चीज है हम इसको अज्यूम कर सकते हैं एज 1, बट I do not want you to use this. This is just a simplification which is there in the book. Please don't use this. I'll tell you why later on when we numerical payenge. Because if you use this, hum jab ye formula ko use kar rahe honge na, jab hum hamara purpose kya, hamara purpose hai zeta nikalna. Theek hai, to when we are actually using this, we don't actually know the value of zeta. ठीक है, तो जीटा तो हम खुद से निकाल रहे हैं, तो अगर हम जीटा को एस्टिमेट करना चाह रहे हैं और हमें ये पता ही नहीं है कि जीटा की क्या वैल्यू है, तो हम ये सिंप्लीफाइड फॉर्मूला कैसे यूज कर सकते हैं जिसकी अजम्पशन ये कि जीटा छोटा होना चाहिए. तो इफ यू यूज दिस एंड यू फाइंड जीटा टू बी नॉट स्मॉल, देन यू विल हैव टू रीवर्क द एंटायर थिंग एंड कैलकुलेट जीटा फ्रॉम हियर. तो जस्ट यूज दिस. ठीक है, जस्ट यूज दिस वन. दिस इज जस्ट this was there in the book. I wrote this but I don't want to use this. Take it, use the one which is the complete formula. ठीक है, अच्छा. एक तो ये तो अभी तक बात हमारी हो गई कि हमारे पास दो consecutive peaks थी, उनको हमने deal कर लिया. We now know कि अगर मेरे पास दो consecutive peaks होंगी तो मैं zeta कैसे निकालूंगा. तो it's very straightforward actually. वैसे हमारे पास दो peaks हैं, हमें उनका amplitude measure करना है. Numericals में ऑफकोर्स एम्पलीट्यूड आपको बता दिया जाएगा. ठीक है, तो यू नो द एम्पलीट्यूड्स, यू विल बी एबल टू क्विकली फाइंड आउट व्हाट इज जीटा, डायरेक्टली निकल के आ जाएगा. ठीक है, दिस इज अ कंपैरिजन ऑफ द टू डेल्टा, जो सिंप्लीफाइड है और जो कंप्लीट वाला सॉल्यूशन था ना. तो आप देखें कि फॉर जीटा अराउंड 0.2 वी आर नॉट सीइंग अ लॉट ऑफ डिफरेंस हियर, बट आफ्टर दैट दे स्टार्ट टू चेंज. ठीक है, तो अगर जीटा आपका 0.1-0.2 के बीच में निकल के आ रहा है तो इट्स परफेक्टली ऑलराइट, इट्स छोट ये वाला फॉर्मूला. बट इफ इट इज एक्चुअली कमिंग आउट टू बी मोर एंड यू यूज अ सिंपलीफाइड फॉर्मूला, देन यू हैव टू रीवर्क. तो इसलिए अच्छा ये है कि आप कंप्लीट फॉर्मूले को यूज करें, दैट्स दैट विल बी बेटर. राइट, तो
what do we do when we actually have a lot of peaks and we want to use information from different peaks? उसकी बहुत सारी वजह हो सकती है. एक वजह उसकी सिंपल सी ये हो सकती है कि फॉर एग्जाम्पल आपने इसको ग्राफ पेपर के ऊपर जब प्लॉट किया, लेट्स से यू प्लॉटेड द रिस्पॉन्स, ठीक है, और आपका जो रिस्पॉन्स है उसमें फॉर एग्जाम्पल ये वाली पीक बिल्कुल ग्राफ की प्रॉपर लाइन के ऊपर आ रही थी, ठीक है, और सिमिलरली ये वाली पीक भी बिल्कुल एग्जैक्ट एक लोकेशन पे आ रही थी. यू वर एबल टू इजीली गेट दिस, आपको ये डिस्टेंस पता चल गया जिससे आप टाइम पीरियड निकाल सकते हैं. यू आर एबल टू कैलकुलेट द हाइट्स एंड एवरीथिंग वेरी इजीली. एक तो ये वाली वजह है कि आप कुछ पीक्स बेहतर अलाइन हो रही होंगी आपके पास ग्राफ के साथ, तो यू विल बी एबल टू डील विद देम मच इजियर. सही है, बहुत बेहतर तरीके से कर सकते हैं. एक तो ये वजह. दूसरी वजह ये है कि इफ यू आर टेकिंग फॉर एग्जाम्पल द टाइम पीरियड, लेट्स से आई एम टेकिंग द टाइम पीरियड फॉर वन पीक एंड दिस डिस्टेंस वॉज एक्चुअली 2 centimeters, इसको मैंने टाइम में कन्वर्ट किया है. You learn this thing in the lab as well. आपका ग्राफ पेपर नॉर्मली एक सर्टेन स्पीड से मूव कर रहा होता है, ठीक है, दैट स्पीड इज इन फॉर एग्जाम्पल सेंटीमीटर पर सेकेंड. तो हर सेंटीमीटर एक सेकेंड को रिप्रेजेंट कर रहा है, तो 2 centimeters का मतलब यह दिस इज 2 seconds, ठीक है. Let's say कि I make a mistake of 0.1 seconds here. So I will get 2.1 second here. ठीक है. But if instead of taking one peak, I take, let's say, one oscillation, 2, 3, 4 oscillations. ठीक है, मैं 4 oscillations. ठीक है, 4 oscillations का the actual time should be 2 seconds for one peak. तो let's say कि this actual time for 4 peaks was 8 seconds. ये सब बराबर होने चाहिए. ये जो मेरे पास डिफरेंट आ रहा है, दिस इज बिकॉज आई एम ड्रॉइंग अ रफ स्केच. ऑल ऑफ दीज पीक्स, इनके बीच का जो डिस्टेंस है, ये सब बराबर होना चाहिए एक्चुअली, ठीक है. तो इट वॉज सपोज टू बी 8 seconds, बट आई मेजर इट टू बी 8.2 seconds, लेट्स से. बट इन ऑर्डर टू गेट टी डी, आई विल डिवाइड दिस बाय 4, बिकॉज ये 4 पीक्स का टाइम था, मैंने इसको 4 से डिवाइड किया, आई एंड अप विद 2.05 seconds. Which is actually a error which is less than this single peak error. हालांकि मेरे पास total error जो मेरे पास यहाँ पे मैंने measuring में लिया था, that was more. But because I have more peaks and I'm dividing, my error is also divided. तो ज्यादा peaks लेने से actually हमारे पास हमें फायदा होता, ठीक है. तो the same thing will be valid in peaks calculation as well. सही. तो हम लोग वहां पे भी हम इसको डिवाइड कर रहे होंगे नंबर ऑफ ऑसिलेशन से. तो इफ देर आर एनी एरर्स इन देयर बिकॉज ऑफ दैट डिवीजन, द एरर्स विल बी आल्सो डिवाइडेड एंड दे विल बी मिनिमाइज्ड. तो इट इज ऑलवेज बेटर टू नॉट टेक अ सिंगल ऑसिलेशन, इट इज ऑलवेज बेटर टू टेक अ नंबर ऑफ ऑसिलेशन, और उससे आप अपने एरर को मिनिमाइज कर सकते हैं. तो दैट्स द बेसिक आइडिया. सही. तो कमिंग बैक, Look at this. अगर मुझे x और xn plus 1 की जो है एक्चुअली का रेशियो निकालना है, what I can do is I can just take the ratios of consecutive peaks. So x1 upon x2, x2 upon x3, x3 upon x4, x4 upon x5, ठीक है, xn minus 1 upon xn and xn upon xn plus 1. ठीक है, हमने कुछ भी नहीं किया, हमने x1 से लेके लेट्स से x5 का मुझे रेशियो चाहिए था, तो मैंने 2 से डिवाइड मल्टीप्लाई करा दिया, 3 से करा दिया, सॉरी, और 4 से भी करा दिया, एंड दैट्स इट बेसिकली. सही है. नथिंग हैज एक्चुअली चेंज्ड, बट दिस इज परफेक्टली ऑल राइट. सही. अब अगर मैं इस पूरी चीज को लॉग ले लू, if I take the log on both sides, what happens? एक तरफ तो मैंने ln ले लिया, I don't know what this is, but here I can do something about this, because अगर आपके पास log हो रहा हो on a product,
तो आपके पास लॉग डिफरेंट लॉग्स का सम में कन्वर्ट हो जाता है वो, ठीक है। तो ईच ऑफ दीज सिंस दिस इज कंसेक्यूटिव, x1 अपॉन x2 इज कंसेक्यूटिव, 2 अपॉन 3 इज कंसेक्यूटिव, 3 अपॉन 4 इज कंसेक्यूटिव, ln ऑफ x1 अपॉन x2 इज डेल्टा, ln ऑफ x2 अपॉन x3 इज डेल्टा, ln ऑफ x3 अपॉन x4 इज डेल्टा। जितनी ऑसिलेशंस है उतने यहां पे डेल्टा की टर्म्स आ रही है। तो फॉर एग्जांपल इफ वी हैड x1 अपॉन x2, x2 अपॉन x3, x3 अपॉन x4 एंड x4 अपॉन x5, तो वी हैड, अगर मैंने सबको लॉग लिया था, दिस बिकेम डेल्टा प्लस डेल्टा प्लस डेल्टा प्लस डेल्टा इक्वल्स टू 4 डेल्टा, ठीक है। हाउ मेनी ऑसिलेशंस डू वी हैव फ्रॉम 1 टू 5? ये 5 ऑसिलेशंस नहीं है, बिकॉज आई एम स्टार्टिंग एट 1, तो 1 पे स्टार्ट करने का मतलब ये दिस इज माय जीरो पोजीशन। 1 से लेके 2 तक आई हैव 1 ऑसिलेशन, 2 से 3 तक सेकेंड ऑसिलेशन, देन थर्ड ऑसिलेशन, देन फोर्थ ऑसिलेशन। जितनी पीक्स आप ले रहे होते हैं 1 से लेके लेट्स से n प्लस 1 तक आप जा रहे हैं, तो आपके पास n ऑसिलेशंस है। जो आखिरी पीक होती है उससे एक कम आपकी ऑसिलेशन होती है, ठीक है, जस्ट रिमेंबर दैट। तो जब मैंने x1 से x5 तक लिया था तो 4 ऑसिलेशंस थी, xn प्लस 1 तक पीक ली थी तो n ऑसिलेशंस थी, ठीक है, जस्ट रिमेंबर दिस। इससे हमें फायदा क्या हो रहा है? इससे फायदा ये हो रहा है, आई कैन जस्ट गो एंड डिवाइड बाय n ऑन द अदर साइड टू गेट डेल्टा, ठीक है। डेल्टा मेरे पास अभी भी निकल के आ गया, बट नाउ माई डेल्टा इज अ फंक्शन ऑफ टू पीक्स विच आर नॉट कंसेक्यूटिव, थोड़ी दूर है वो पीक्स, एन ऑसिलेशंस का गैप है उनके बीच में। अब इससे हमें वही वाला फायदा हो रहा है कि सिंस वी आर डिवाइडिंग बाय एक्चुअली एन, तो इफ आई हैव सम एरर इन द कैलकुलेशंस ऑफ द पीक्स, दैट एरर इज गोइंग टू बी मिनिमाइज्ड व्हेन आई डिवाइड बाय एन, ठीक है। तो ज्यादा गैप लेने का हमें एक्चुअली फायदा होता है, ठीक है। तो जस्ट रिमेंबर दिस थिंग। इसमें जो बहुत जरूरी चीज है जो कि गड़बड़ करते हैं लोग, वो ये गड़बड़ करते हैं कि पीक्स को जो आपके ऑसिलेशंस है उसको सही से काउंट नहीं करते। तो ये जो चीज मैंने भी बोली थी, दिस इज वेरी क्रूशियल, यू हैव टू रिमेंबर दिस, बिकॉज एन गलत हुआ, एज सून एज यू प्लग इन एन रॉन्ग इन दिस यू आर डन। तो आपने पहली पीक जो है इसको जीरो ऑसिलेशन, तो यू कांट काउंट लाइक दिस। अगर मैं ऑसिलेशन काउंट कर रहा हूं, दिस इज नॉट 1 2 3 4 5, दिस इज 0 1 2 3 4। पहली पीक से दूसरी पीक तक एक ऑसिलेशन होती है, तो द फर्स्ट पीक इज एक्चुअली जीरो ऑसिलेशन, ठीक है। जस्ट रिमेंबर दिस, आई एम जस्ट रिपीटिंग दिस बिकॉज दिस इज अ कॉमन मिस्टेक एंड पीपल डू दिस अलॉट। फर्स्ट पीक इज जीरो पीक, सही है, जीरो ऑसिलेशन। तो 0 प्लस देन 1 देन 2 देन 3 देन 4 देन 5, इट गोज ऑन लाइक दिस, ठीक हो गया। दिस विल ऑल मेक अ लॉट मोर सेंस व्हेन वी एक्चुअली डू दिस न्यूमेरिकल, सही है। तो लेट्स सी दिस न्यूमेरिकल, एंड द आइडिया इज कि हमने आज एक फिक्टिशियस सा केस लिया, हमने बोला कि वी हैव मेजरमेंट ऑफ द फ्री रिस्पॉन्स ऑफ अ सर्टेन सिस्टम वेइंग 1000 किलोग्राम्स, and it shows that after 5 cycles the amplitude of the displacement is 10% of the first amplitude, right? Also the time for these cycles is for these 5 cycles is 20 seconds. Estimate the system's damping and stiffness k. Abhi humne c ki baat ki thi, ab unhone humse k bhi pooch liya, ab k kaise nikalenge. Hame actually time agar pata ho to we can think of a way to actually रिलेट दिस टू ओमेगा समा, ठीक है। तो हमें उन्होंने दो चीजें पता चल गई। तो यूजुअली किसी भी सिस्टम का सबसे आसान चीज जो मेजर करना होती है, दैट इज द मास। यू कैन ऑलवेज मेजर द मास, ठीक है। तो आपने, आपको सिस्टम का मास पता है, आपको कोई एक चीज पता होनी चाहिए, आपको मास पता होना चाहिए या स्टिफनेस पता होनी चाहिए, बाकी दोनों क्वांटिटीज हम निकाल सकते हैं, ठीक है। अब इसको हमें सॉल्व करना, हमें उन्होंने बोला 5 साइकिल्स, 5 साइकिल्स का मतलब है स्टार्टिंग फ्रॉम द फर्स्ट पीक। अब देखे, मैंने यहां पे इसको फर्स्ट पीक नहीं बोला, आई कैन सिलेक्ट माई फर्स्ट पीक एनी वेयर आई वॉन्ट, ठीक है, दिस इज दैट्स माई चॉइस, क्योंकि टाइम सेम रहता है, लोगारिथमिक डिक्रीमेंट भी चेंज नहीं होता, तो एनी 5 पीक्स इज फाइन। उन्होंने एक्चुअली बोला हुआ यहां पर फर्स्ट टू फिफ्थ पीक, बट ग्राफ के ऊपर इफ आई रिप्रेजेंटेड समवेयर एल्स इट डजेंट रियली मैटर, इट्स जस्ट नीड टू बी फर्स्ट पीक से लेके
आफ्टर फाइव ऑसिलेशंस की पीक पे क्या हो रहा है वो हमने देखना है. फर्स्ट पीक अगर ये है, स्टार्टिंग फ्रॉम फर्स्ट पीक द सेकंड पीक बिकम्स वन ऑसिलेशंस, देन सेकंड ऑसिलेशन, देन थर्ड, देन फोर्थ, देन फिफ्थ. द फिफ्थ ऑसिलेशन एंड्स विद द सिक्स्थ पीक एन प्लस वन. ठीक है, लोगारिथमिक डिक्रीमेंट कैसे निकालेंगे? जो पीक्स दूर है हमारी वाला फॉर्मूला यूज कर लिया, x1 अपॉन x n प्लस वन, n बिकम्स 5. ठीक है, लिखा हुआ आ जाएगा अभी नीचे. एंड वी जस्ट नीड टू प्लग एवरीथिंग इन एंड वी विल गेट अवर डेल्टा. अब हमें क्या x1 और x प्लस वन की वैल्यूज पता है? हमें वैल्यूज नहीं पता. उन्होंने हमें दे गिव अस समथिंग एल्स. दे सेड के x n प्लस वन इज एक्चुअली 0.1x1. दिस इज व्हाट इज रिटन हियर. सही है. तो यूजिंग दिस इंफॉर्मेशन वी कैन एक्चुअली सॉल्व द सिस्टम. सो व्हाट वी विल डू इज विल प्लग इन एक्स सिक्स इक्वल्स टू 0.1x1. x1 से x1 कैंसिल हो जाएगा. 1 upon 0.1 विल बिकम 10. तो 1/5 ln ऑफ 10 विल गिव यू योर डेल्टा. ठीक है, आपको डेल्टा पता चल जाएगा. अब डेल्टा पता चल गया, वी कैन यूज दिस डेल्टा टू कैलकुलेट जीटा. एंड हमारा क्वेश्चन इस वक्त जीटा निकालना नहीं है, क्वेश्चन है सी निकालना है और के निकालना है. ठीक है, तो दिस इज व्हाट वी वांट. तो हम डेल्टा से जीटा निकालेंगे एंड देन वी विल ट्राई टू सी के व्हाट एल्स वी कैन डू. क्योंकि हमें हमारे पास उन्होंने टाइम दिया हुआ है हमें 5 ऑसिलेशंस का. ठीक है, 5 ऑसिलेशंस का टाइम उन्होंने हमें दिया हुआ है, विच इज 20 सेकेंड्स. इससे हमें टी डी निकालना होगा. टी डी से हम ओमेगा डी निकाल लेंगे. ओमेगा डी और हम जीटा निकाल, डेल्टा से हम जीटा निकालेंगे और जीटा और ओमेगा डी से हम फिर ओमेगा एन निकालेंगे. ठीक है, अब ओमेगा एन और जीटा को यूज करते हुए we need to find out k and c. So we'll do all of this. I'm just telling you the approach that we will take. हमारे पास दो pieces of information है. Time से हमारे पास omega d आएगा, delta से हमारे पास zeta आएगा, और उसको use करते हुए we will find omega n, then k and c. So this is the approach we want to take. So let's see how we'll perform this thing. Damping ratio. Damping ratio is straightforward. आपने delta का formula था, इस formula को आपने rearrange करना है. तो for that what we'll do is we will square both sides. So what you can do here is you can say delta square is equal to 4 pi square zeta square upon 1 minus zeta square. ठीक है, तो this becomes delta square minus delta square zeta square. 1 minus zeta square को मैंने multiply करा दिया. Equals to 4 pi zeta square. ठीक है, तो this I can take to the other side. So this becomes minus plus हो जाएगा. And I can then take zeta common from here. So this becomes delta square plus 4 pi square zeta square. And I can take this to the other side to end up with this form. सही है, तो ये तरीका किया. मैंने दोनों साइडों को स्क्वायर किया है और उसमें से जीटा को सेपरेट आउट किया है. और ऑफ कोर्स दिस एंटायर थिंग इज अवेलेबल टू यू. आपको ये जीटा का डायरेक्टली फॉर्मूला अवेलेबल है, तो यू डोंट नीड टू वरी अबाउट इट टू मच. बट जस्ट आई हैव शोन यू कि आया कैसे. डेल्टा का फॉर्मूला पता था, उसमें से हमने जीटा में कन्वर्ट करना था, स्क्वायर करके जीटा सेपरेट आउट कर लिया. तो वी फॉरगेट द फॉर्मूला फॉर जीटा डायरेक्टली. डेल्टा प्लग इन कीजिए, यू विल फाइंड आउट योर जीटा. डेल्टा हमने पीछे निकाला हुआ था 0.4605. तो वी जस्ट हैड टू प्लग इन डेल्टा टू गेट जीटा. अब जीटा पता चल गया. द नेक्स्ट थिंग वी कैन डू इज वी कैन यूज अ टाइम टू कैलकुलेट ओमेगा डी. टाइम पीरियड इज फॉर वन ऑसिलेशन. तो 5 ऑसिलेशन के लिए 20 सेकंड था, तो 1 ऑसिलेशन के लिए 4 सेकंड हो गया. ठीक है, नॉट दैट डिफिकल्ट, प्रीटी स्ट्रेट फॉरवर्ड. ठीक है, तो नेक्स्ट डैम फ्रीक्वेंसी इज
टू पाई बाई टी डी, ठीक है, हमने पहले एक फॉर्मूला बोला था, हमने कहा था टी डी इज इक्वल्स टू टू पाई बाई ओमेगा डी, ठीक है, तो ओमेगा डी एंड टी डी कैन बी स्विच्ड, तो ओमेगा डी निकल आएगा यूजिंग टी डी, टू पाई बाई टी डी बिकम्स पाई बाई टू रेडियंस पर सेकेंड, सही. अगेन ये at this point a lot of people will say that this is too much, there are too many things happening, but you have to understand that this process will remain the same. So if you have this example available to you and you get a different problem, you will be able to follow these exact steps on that problem as well. So isme mushkil nahi hogi aapko, because these are the exact steps that will be repeated for all the problems in this case. Aapko delta nikalna hai, delta se theta nikalna hai, time given hoga, time se damped frequency nikalni hai, ठीक है, उसके बाद फिर हमें क्या करना है, लेट्स सी. तो द स्टेप्स विल रिमेन द सेम, तो यू डोंट नीड टू मेमोराइज एनीथिंग, दिस एग्जांपल्स आर अवेलेबल टू यू, दिस एग्जाम्स एंड एवरीथिंग, ऑल द असेसमेंट्स विल बी ओपन बुक, ओपन नोट्स, एवरीथिंग इज ओपन, तो यू डोंट नीड टू रिमेम्बर एनीथिंग, यू जस्ट नीड टू अंडरस्टैंड कि हो क्या रहा है. ठीक है, आगे चले. नेचुरल फ्रीक्वेंसी कैसे निकलती है, नेचुरल फ्रीक्वेंसी इज ओमेगा डी अपॉन वन माइनस जीटा स्क्वायर. क्यों? क्योंकि ओमेगा डी वॉज ओमेगा एन इंटू वन माइनस जीटा स्क्वायर, तो ओमेगा एन निकालना था तो डिवाइड करा दिया, तो यू गेट ओमेगा एन एज वेल. अब इसके बाद वी नाउ आर एट अ पॉइंट जहां पे हम लोग एक्चुअली सिस्टम को सॉल्व कर सकते हैं, बिकॉज वी हैव हाउ मेनी पैरामीटर्स आर देयर इन द सिस्टम, देयर आर टू पैरामीटर्स इन द सिस्टम, ओमेगा एन एंड जीटा, और एक्चुअल मैकेनिकल एलिमेंट्स के पैरामीटर्स क्या है, एम के एन सी. हमें ओमेगा एन पता चल गया, हमें जीटा पता चल गया, हमें मास भी पता है, हमारे पास सिर्फ के और सी अननोन रह गए, तो वी नीड टू समहाउ सॉल्व देम. ठीक है, हाउ इज सी रिलेटेड टू एवरीथिंग एल्स, सी को हमें जीटा के फॉर्मूले से शुरू करेंगे, तो विल से जीटा इज इक्वल टू सी अपॉन सी सी, सही, एंड सी सी इज इक्वल टू टू एम ओमेगा एन, एम भी पता है, ओमेगा एन भी पता है, तो आई कैन मल्टीप्लाई जीटा विद सी सी टू गेट माई सी, तो दिस इज द फर्स्ट थिंग विल डू. और के निकालने के लिए इस के ज्यादा आसान है, बिकॉज के अपॉन एम इज ओमेगा एन स्क्वायर. ठीक है, तो अगर आपको एम पता है और ओमेगा एन आपने निकाल लिया है, तो यू नो के. ठीक है, तो हम दोनों चीजें निकाल सकते हैं. तो पहली चीज के निकाल लें, के इज इक्वल टू एम ओमेगा एन स्क्वायर किया, यू गेट के, बिकॉज सिंपल सी चीज है, इसमें कोई डिफिकल्ट कॉन्सेप्ट नहीं है. फिर हमने निकालना है डैम्पिंग को, डैम्पिंग निकालने के लिए तो आई हैव यूज्ड दिस द फॉर्मूला फॉर जीटा, तो रिमेम्बर कि मैं जिस फॉर्मूला की बात कर रहा हूँ, जिस जीटा का फॉर्मूला से हमने शुरू की है बात, जीटा का फॉर्मूला शुरू किया. सी सी के दो फॉर्मूले हम लोग लेते हैं, आइदर यू कैन टेक टू एम ओमेगा एन और यू कैन टेक टू अंडर रूट के एम, बोथ आर फाइन, आपको पास के भी है, एम भी है और ओमेगा एन भी है, तो विच एवर यू वॉन्ट टू यूज यू कैन यूज. सही, आपने जीटा मल्टीप्लाइड बाय सी सी किया, यू कैन फाइंड सी. ठीक, द स्टेप्स विल रिमेन द सेम, डज नॉट मैटर कि आपके पास सिस्टम में चेंज क्या आ रहा है, सिस्टम किस तरीके से पोज हो रहा है. जो चीजें चेंज हो सकती हैं वो ये चेंज हो सकता है कि आपको अभी पांच ऑसिलेशंस बोली थी, हो सकता है आपको दो ऑसिलेशंस दे दी जाए. ठीक है, तो हो सकता है आपको हाफ ऑसिलेशन दे दी जाए. विल लुक एट द नेक्स्ट प्रॉब्लम जो कि जिसके अंदर हाफ ऑसिलेशन की बात होगी, तो विल लुक एट दैट. एंड द आइडिया इज कि यू विल ऑलवेज फॉलो द सेम स्टेप्स, यू विल स्टार्ट विद द पीक्स, उससे आप डेल्टा निकालेंगे, डेल्टा से जीटा निकालेंगे, टाइम अवेलेबल होगा उससे आप ओमेगा डी निकालेंगे, ओमेगा डी और जीटा को यूज करके आप ओमेगा एन निकालेंगे, और वंस यू हैव ओमेगा एन एंड यू देन यू कैन जस्ट फाइंड के सी. उसमें यूजुअली के और सी निकालना होता है, मैथ्स नॉर्मली पता होता है. ठीक है, तो दिस इज द वे वी आर गोइंग टू सॉल्व दिस टाइप ऑफ न्यूमेरिकल्स. एक सवाल और है, विल टॉक अबाउट दैट, उसको मैं कंप्लीटली सॉल्व नहीं करूंगा, आई जस्ट टेल यू द प्रोसीजर एंड देन यू विल हैव टू एक्चुअली गो अहेड एंड सॉल्व दैट थिंग. कोई क्वेश्चन हो तो प्लीज स्टॉप मी एंड आस्क.
ठीक है, कोई भी क्वेश्चन हो तो प्लीज. ओके, आई हैव अ क्वेश्चन. मैं बस इसमें चैट ओपन नहीं थी तो मैं अभी तक देख नहीं पाया. आई जस्ट सीन दिस थिंग. ओके, द क्वेश्चन इज के ओके सॉरी ओके व्हाई आर द डेल्टा सेम, दैट्स द क्वेश्चन. तो जस्ट ओपन चैट, ये क्वेश्चन आया है, डेल्टा सेम क्यों है. Any two consecutive peaks will have the same decrease in amplitude. हमने बोला कि डेल्टा इज अ फंक्शन ऑफ जीटा ओनली. ठीक है, तो लेट्स जस्ट गो बैक, लेट्स जस्ट गो बैक. हमने जो डेल्टा का फॉर्मूला निकाला था, जो हमारा डेल्टा का फॉर्मूला है, दिस फॉर्मूला फॉर डेल्टा इज अ फंक्शन ऑफ जीटा ओनली. और हमने कहा कोई सी भी दो कंसेक्यूटिव पीक्स होंगी उनका रेशियो जो है दैट इज डेल्टा. ठीक है, तो एज सून एज एज लॉन्ग एज आपके सिस्टम का जीटा चेंज नहीं हो रहा, आपके आपका डेल्टा नहीं चेंज होगा. एंड द पीक्स आर इन टाइम, राइट? जैसे जैसे पीक्स चेंज हो रही हैं तो आपका टाइम तो चेंज हो रहा है लेकिन आपका सिस्टम तो सेम है ना, और आपका सिस्टम सेम है तो आपका जीटा भी सेम है. तो एज लॉन्ग एज यू हैव अ सेम जीटा, चाहे आपके पांच डिफरेंट सिस्टम्स क्यों ना हो, आपके सारे सिस्टम डिफरेंट हो, उनका अपना मास हो, उनके अपनी स्टिफनेस, अपनी डैम्पिंग हो, अगर उनका जीटा सेम है तो उनका डेल्टा सेम होगा. डेल्टा इज लाइक अ प्रॉपर्टी, जैसे आपकी जीटा एक प्रॉपर्टी है ना, वैसे डेल्टा भी है. डेल्टा इज नॉट अ टाइम डिपेंडेंट थिंग, डेल्टा इज जस्ट अ सिंगल क्वांटिटी विच इज एप्लीकेबल टू द एंटायर सिस्टम. सही, तो डेल्टा को हम ये नहीं कह सकते कि डेल्टा is will be a function of time or anything. Delta is just like जैसे omega n एक system का parameter है, जैसे zeta system का parameter है, वैसे delta भी system का parameter है. तो delta is not changing from peak to peak. Delta is just delta. Delta is constant. ठीक है, तो इसको delta आपका change नहीं हो रहा peak to peak, because कोई सी भी दो consecutive peaks होंगी उनका ratio delta है. तो let's assume फ्रॉम दिस पॉइंट ऑनवर्ड कि हमने इसका लॉग लिया दोनों साइड पे, एंड दिस बिकम्स डेल्टा वन प्लस डेल्टा टू प्लस अप टू डेल्टा एन. सही है, बट वॉट इज डेल्टा वन? डेल्टा वन इज एल एन ऑफ एक्स वन बाई एक्स टू, टू कंसेक्यूटिव पीक्स. इसका जो फॉर्मूला होता है दैट इज जीटा अपॉन, क्या फॉर्मूला था एक्सैक्टली, टू पाई जीटा अपॉन वन माइनस जीटा स्क्वायर. ओके, टू पाई जीटा अपॉन अंडर रूट वन माइनस जीटा स्क्वायर प्लस एल एन ऑफ एक्स टू अपॉन एक्स थ्री, दिस इज ऑल्सो टू पाई जीटा अपॉन अंडर रूट वन माइनस जीटा स्क्वायर. अगले वाला भी चाहिए, उससे अगला वाला भी चाहिए. तो सिंस जीटा इज सेम थ्रू आउट, डेल्टा रिमेन्स सेम थ्रू आउट. डेल्टा इज ओनली फॉर ऑसिलेटिंग थिंग्स. ठीक है, सिर्फ अंडरडैम्प्ड के केस में डेल्टा डिफाइन होता है. इट्स अ प्रॉपर्टी ऑफ अंडरडैम्प्ड सिस्टम. ये पूरा टॉपिक जो है लॉगरिथमिक डिक्रीमेंट का, यू कैन सी दैट दिस थिंग इज एक्चुअली ऑसिलेशंस आर देयर एंड दे आर डिक्रीजिंग. तो दिस इज एन अंडरडैम्प्ड सिस्टम. दिस एंटायर टॉपिक दैट वी आर स्टडिंग, दिस इज ट्रू फॉर ओनली अंडरडैम्प्ड सिस्टम, क्योंकि इसमें जीटा है और जीटा लेस देन वन है. जब भी वन माइनस जीटा स्क्वायर अंडर रूट यूज कर रहे हैं, अगर हम ये यूज कर रहे हैं और जीटा मोर देन वन होगा या तो ये चीज ट्रू ही नहीं रहेगी ना, ये तो आपके पास इमेजिनरी बन जाएगा. और जैसे जीटा इक्वल टू वन होगा दिस विल बिकम जीरो. दैट दिस थिंग इज ओनली वैलिड व्हेन जीटा इज लेस देन वन, एंड दिस इज नॉट वैलिड व्हेन जीटा इक्वल टू जीरो, बिकॉज उस केस में आपका जो बेसिकली उस केस में आपके पास कोई डेल्टा आएगा ही नहीं ना, यू वोंट हैव एनी रेशियो इन दैट केस, बिकॉज आपके पास पीक टू पीक अगर अनडैम्प्ड सिस्टम है तो आपके पास हर पीक सेम एम्पलीट्यूड के. तो दिस एंटायर थिंग इज ओनली वैलिड फॉर अंडरडैम्प्ड सिस्टम. सही है, तो इस चीज को प्लीज मेक श्योर यू गेट दिस कॉन्सेप्ट के डेल्टा चेंज नहीं हो रहा, हर पीक के लिए डेल्टा रिमेन्स द सेम, बिकॉज डेल्टा इज ओनली अ फंक्शन ऑफ जीटा. और सिस्टम का जीटा तो चेंज नहीं होता विद टाइम, नॉर्मली जो सिस्टम्स हम पढ़ रहे हैं उसमें जीटा इज नॉट अ फंक्शन ऑफ टाइम. तो ठीक है, तो विच मीन्स बेसिकली कि आपका डेल्टा जो है वो सेम रहेगा हर, चाहे कोई भी पीक्स ले लें, चाहे आप 10 पीक्स ले लें, 15 पीक्स ले लें, डेल्टा विल रिमेन द सेम.
ठीक हो गया। तो लेट्स जस्ट गो फॉरवर्ड एंड सी द नेक्स्ट प्रॉब्लम। अब इस प्रॉब्लम के अंदर वी विल लुक एट इट, वी विल ट्राई टू अंडरस्टैंड दिस, बट वी वोंट एक्चुअली कंप्लीटली सॉल्व दिस, दिस विल बी योर जॉब। ठीक है, एक सवाल ये हो जाएगा आपके पास, एक सवाल मैं और असाइनमेंट में अभी आप लोगों के पास अभी विजिबल कर दूंगा इंशाल्लाह क्लास के बाद। तो देयर इज वन क्वेश्चन फ्रॉम लॉगरिथमिक डिक्रीमेंट इन दैट एज वेल, सही। अगेन प्रीटी स्ट्रेट फॉरवर्ड, लॉगरिथमिक डिक्रीमेंट के सवाल वोंट बी डिफिकल्ट बिकॉज बहुत सिस्टमेटिक सवाल होते हैं। अब दिस क्वेश्चन इज पोज्ड स्लाइटली डिफरेंटली, बट ये प्रॉब्लम पोज ऐसा हुआ है जैसे डिजाइन प्रॉब्लम है, बट एसेंशियली इट्स द सेम प्रोसीजर दैट वी नीड टू डू। एंड Underdamped shock absorber is to be designed for a motorcycle of mass 200 kgs. When the shock absorber is subjected to an initial vertical velocity due to a road bump, the resulting displacement time curve is to be as indicated in the figure. Find the necessary stiffness and damping constant. Again, K or C nikal le. If the damped period of vibration is to be 2 seconds, TD directly de diya. They have not told us ke aapke paas 5 oscillations ke time. They have given us damped period of vibration, which is TD. And the amplitude X1 is to be reduced to 1/4 in half cycle. Yahan bhi maine isko example mein likh diya. This will not always be given to you. Theek hai? You need to make this sense yourself normally. Sahi, abhi to likh diya because this is, we are building up it up. Theek hai? Shock absorber design karna hai, so what we want to do is we want our shock absorber to reduce the vibrations fast. To hum ye keh rahe hain ki just in the first half aapka jo bhi amplitude hai wo 1/4 pe aa jaye. Theek hai, to half an oscillation is referred to as 0.5 here. To x1 se leke x1.5 tak aap 1/4 pe aa rahe, so that's the basic idea. ठीक है, टाइम पीरियड टीडी आपको पता है, आपको ये इंफॉर्मेशन पता है और आपको ये इंफॉर्मेशन पता है, एंड वी हैव टू एक्चुअली सॉल्व दिस प्रॉब्लम नाउ। मास पता है, सॉरी मास भी पता है, तो 200 केजीज इज द मास, सही हो गया। तो ऑल द आंसर्स आर हियर, बट लेट मी जस्ट डिस्कस विद यू के किसको अप्रोच कैसे करना है। यू विल बी एबल टू डू दिस फेयरली स्ट्रेट फॉरवर्ड, आराम से हो जाएगा। पिछली वाली एग्जांपल खोल के रखें, डेटास का यूज करें, डू एवरीथिंग एग्जैक्टली द सेम वे, यू विल एंड अप द एग्जैक्ट सेम थिंग। तरीकेकार क्या है, तरीकेकार यही है कि आपको डेल्टा निकालना है। डेल्टा इज इक्वल टू 1/n ln ऑफ x1 अपॉन xn प्लस 1, n इज इक्वल टू 0.5 फॉर अस। तो n actually 0.5 डल सकता है, इट्स पॉसिबल टू डू दैट, सही। यू कैन पुट 0.5, तो दिस बिकम्स x1 अपॉन x 1.5। ठीक है, दिस थिंग इज 1/4 ऑफ x1, तो x1 से x1 कैंसिल हो जाएगा, दिस विल टर्न आउट टू बी 1 अपॉन 0.5 इज 2 ln ऑफ 4। ठीक है, डेल्टा से फिर आप जीटा निकालेंगे, यू विल फाइंड जीटा फ्रॉम दिस, सही है। टीडी से आप ओमेगा डी निकालेंगे, इन दोनों को यूज करके आप ओमेगा एन निकालेंगे और इससे आप के निकाल लेंगे। दैट्स वन साइड ऑफ द सॉल्यूशन। ठीक है, दूसरी चीज जो है वो ये है कि वी विल यूज द फॉर्मूला फॉर जीटा टू कैलकुलेट सी, और उस केस में CC is basically 2m omega n and zeta is known, m is known, omega n is known, so you can find C as well. So it's not difficult, the steps are the same, just make sure ke aap calculation error nahi kare, but this you'll get this thing, isme koi masle wali cheez nahi hai, yahi steps hote hain har dafa, delta se zeta nikalna hai aur bas जीटा और ओमेगा डी से आपने ओमेगा एन निकालना है और फिर के और सी निकालना है, दैट्स दैट दीस आर द स्टेप्स। तो प्लीज डू ट्राई दिस, ठीक है, शुड नॉट बी वेरी डिफिकल्ट। ठीक हो गया, इसमें कोई भी क्वेश्चन हो तो प्लीज आस्क मी। तो अभी भी अगर कोई क्वेश्चन किसी का है तो आई वॉन्ट टू आस्क बिकॉज आई एम डन विद दिस पर्टिकुलर टॉपिक। तो ओके, आई हैव वन मोर क्वेश्चन।
Okay. See, the question is ke if x1 and x1.1, x1.5 are consecutive peaks, then why is it not x1 and x2? These are no longer consecutive peaks. These are on the other side now. So, ab hum log jo jin peaks ko le rahe hain, these are actually, let me just, we're talking about this peak and this peak. Theek hai? So, from here to here is one oscillation. ठीक है, दिस इज हाफ ऑसिलेशन. ठीक है, तो 1.5 इज ऑन द अदर साइड, नॉट द सेम साइड. ठीक है, तो इट्स जस्ट, इट इज पॉसिबल, द आइडिया हियर इज टू टेल यू दैट इट इज पॉसिबल टू टेक पीक्स ऑन द अदर साइड, यू जस्ट हैव टू टेक हाफ ऑफ द ऑसिलेशन. And this is also possible ke many times in your experimental plotting, ho sakta hai aap jab lab mein experiment kar rahe ho us waqt bhi, you might find that this peaks align very well with the particular vertical line on the graph paper, and then this one aligns well. Then how many oscillations do they become? This is one oscillation from here to here, then second oscillation, and this is half an oscillation. So from here to here, this is 2.5 oscillations. ठीक है, तो if this is x1, this is x2, this is x3, this one is x 3.5. So n becomes 2.5 and n plus 1 becomes 3.5. It is possible to take this. Right. So as I was saying, it is possible for us to take peaks which are not aligned. There was the chat session from the previous meeting is over, so if there was any question which was unanswered at that point during written in the chat, please rewrite it so that I can answer that. Theek hai, kyunki wali chat hat gayi hai, dusri chat aa gayi hai. So if I did not read your question and did not answer your question, please rewrite the question so that I can answer it. Theek hai, I'm just going to take like 5 minutes to introduce the next topic, or we'll finish then and we'll continue with that inshallah on Thursday. ठीक हो गया? तो अगर कोई question है तो I'll wait for a few seconds, 30 seconds about, कोई question है किसी का है तो वो लिख दें ताकि मैं उसको answer कर दूँ. वालेकुम सलाम बेटा. सर, जो पीक्स होती हैं, जैसे हम लास्ट क्वेश्चन कर रहे थे, तो उनमें उसमें जब जैसे दो पीक्स हैं जिनकी एक ही लेंथ पे आ रही है, तो they'll be considered as one, और उनके बाद जो वेरिएशन आएगी वहां से हम 0 1 2 3 4 5 काउंट करना शुरू करेंगे. एक मिनट, लेट मी जस्ट गो टू अ ग्राफ, इसी को देख लेते हैं. देखें, सिंस इट्स एक्चुअली रिड्यूसिंग, देखें इट्स एन अंडरडैम्प्ड सिस्टम, तो एवरी पीक विल बी स्मॉलर देन द लास्ट वन. सही, ठीक है. रफ अगर ड्रॉ कर रहा हूं, समटाइम्स इट इज पॉसिबल कि वो बराबर लग रही हो, बट ऐसा होता नहीं इन रियलिटी. हमने एक दफा पढ़ा था ना पिछली क्लास में कि आपका जो भी रिस्पांस है वो एक एनवेलप के अंदर है, तो योर एनवेलप इज माइनस जीटा ओमेगा एन टी, इस दिस इज आपका एम्पलीट्यूड इस तरह रिड्यूस हो रहा है. So any peak that you have is touching this envelope. ठीक है, तो आपकी पीक हर दफा रिड्यूस होती है, हर पीक पिछली पीक से छोटी है, चाहे वो दूसरी साइड जो, दिस इज द फर्स्ट पीक इज द लार्जेस्ट वन, तो दिस इज एक्स वन, दिस इज एक्स 1.5, दिस इज एक्स टू, एक्स 2.5. So x1 is larger than x1.5, is larger than x2, is larger than x2.5. हर पीक अगले वालों से बड़ी है और हर पीक अपनी पिछली पीक से छोटी है. ठीक है, तो आप इनमें से किसी भी पीक का रेशियो ले सकते हैं टू इन ऑर्डर टू फाइंड आउट योर डेल्टा. तो फॉर एग्जांपल, लेट्स से वी पिक x1 एंड x2.5, मैं ये वाली यूज कर रहा हूं और मैं x1 यूज कर रहा हूं, देन माय डेल्टा विल बिकम, फॉर्मूला यही है, सही है. तो मेरे पास कितनी पीक्स है यहां तक, एक पीक हो गई 1 टू 2 एंड देन हाफ पीक हो गई 2 टू 2.5, तो माय
sorry, this is so this becomes 1.5 ln of x1 divided by x 1.5 plus 1, which is 2.5. Okay, if I'm using 1 and 2, then it n just becomes 1. So if I'm using 1 and 1.5, then n becomes, if I'm using these two, then n becomes 0.5. Okay. Okay. So this is how we are treating this thing. Hopefully this is clear. Is sawal ko please attempt kar lijiyega. That will be good practice or assignment mein ek aur sawal hai, that you can attempt on this. Sahi? okay. So let me just jump on to the next topic, because usko maine sirf mainly introduce hi karna hai. First end this thing and then let me get here. Right. With this basically hum log jo hai, we are done with the part of free responses. Theek hai, free responses wali cheez mein what we have done so far is ki humne solutions dekh liye hain for undamped and damped systems. Aapka kaam usme kya hai? Aapka kaam usme you should be able to identify the type of response. Either aap usko roots check kar le simply, aap characteristic equation ke roots dekh lijiye, usse aapko pata chal jayega kis type ka response hai. Ya aap zeta nikal lijiye, usse aapko pata chal jayega kis type ka response hai. So for example, if I have I give you an equation the characteristic equation of this thing is, this is a quadratic equation, plug this in a calculator, calculate the roots. So these will be numbers, for example, theek hai, to wo numbers aap dalenge, aapke paas inke s ki do values aa jayengi. Ab depending ki ye roots kaise aa rahe, to for example these roots are complex, then it is an underdamped response. If these roots are real and repeated, it's critically damped. If these roots are real and distinct, they are overdamped. So that's one way to treat it. This is the faster way to do it. Ki agar aap simply is equation ke calculator mein roots check kar lijiye, aapko type of response pata chal jayega. Pehla check jo hai wo to sirf c ki value. Agar ye cheez hai hi nahi, to let's say ki this is not there, then it's undamped. To aap directly undamped ka solution dekh sakte hain. But let's say ki c is there, then you can check the roots of this thing. Based on the type of roots, you can pick a solution. Aapke paas teeno solutions available hai, aapne choose karna hai. तो आप चूज कर ले बेस्ड ऑन द रूट्स. दूसरा इस ये नहीं करना, आप जीटा चेक कर लें, जीटा निकाल लीजिए. जीटा निकालना भी मुश्किल नहीं है, आपको एम भी पता है, के भी पता है, सी भी पता है, आप यू कैन फाइंड इट आउट. अगर इस फॉर्म में नहीं है तो आपके पास इस फॉर्म में सॉल्यूशन होगा. अगर आपके पास इस फॉर्म में दिया हुआ है, इन दिस केस आपके पास ओमेगा एन यहां से आ जाएगा. और फॉर एग्जाम्पल दिस थिंग इज, हमने बात की थी थोड़ी देर पहले, तो फॉर एग्जाम्पल दिस थिंग इज 2 एंड दिस थिंग इज 8, देन यू नो ओमेगा एन फ्रॉम दिस इक्वेशन, यू कैन प्लग दैट ओमेगा एन इन दिस, 2 जीटा ओमेगा एन इक्वल टू 2 ओमेगा एन पर डाल देंगे तो जीटा निकल आएगा. दैट्स वन वे टू डू इट. जैसे जीटा की कोई वैल्यू आती है, जीटा के तीन केसेस बनते हैं, लेस देन 1, इक्वल टू 1 और मोर देन 1, तीनों के अपने अपने सोल्यूशन है. तो एज सून एज यू गेट दिस, यू शुड बी एबल टू know exactly कि आपके पास कौन सा सोल्यूशन एप्लीकेबल है. उसके बाद जो आपका काम रह जाता है, that's only to plug in the correct initial conditions. तो ये that's it. तो that's a free response part and we have done that. एक उसमें हमने logarithmic decrement की additional चीज देख ली, which is basically when we are basically doing what, we are identifying the parameters of the system using experimental data. और उसके लिए हमने थोड़ी सी मैथमेटिकल डेवलपमेंट की, विच इज नॉट वेरी लॉन्ग, कोई कॉम्प्लिकेटेड भी नहीं थी, और इट्स अ वेरी सिस्टमैटिक वे टू डू इट एंड इट कैन बी यूज्ड टू फाइंड आउट सिस्टम पैरामीटर्स एंड इट कैन एक्चुअली बी यूज्ड. इट्स नॉट जस्ट अ थ्योरेटिकल कॉन्सेप्ट, यू कैन एक्चुअली डू दैट इन अ लैब, इट्स पॉसिबल टू डू इट. अब हमने क्या करना है, वी नीड टू नाउ सी हाउ द सेम टाइप ऑफ सिस्टम्स बिहेव व्हेन देयर इज अ फोर्स अप्लाइड टू देम. ठीक है, फोर्स लग रही होगी तब क्या होगा, एंड वी आर गोइंग टू हैव डिफरेंट टाइप्स ऑफ फोर्सेस दैट विल एक्ट ऑन द सिस्टम. हम लोग के पास एक, पहले हम सिंपल हार्मोनिक फोर्स को देख लेंगे कि अगर मैं एफ साइन ओमेगा टी अप्लाई कर रहा हूं तो क्या हो रहा है. देन वी आर गोइंग टू टॉक अबाउट
अगर मेरा सिस्टम में बेस वाइब्रेशंस हो रही है, यानी कि एक गाड़ी के सस्पेंशन किस तरह बिहेव करेगा कि अगर रोड अनइवन हो, रोड से वाइब्रेशंस आ रही हो, या फिर अगर मेरा एक सिस्टम पड़ा हुआ है एक फैक्ट्री फ्लोर के ऊपर और थोड़ी दूर और एक और मशीन है जो कि वाइब्रेट कर रही है और उसकी वाइब्रेशंस ग्राउंड में जा रही है, ग्राउंड शेक कर रहा है जिसकी वजह से मेरी मशीन के अंदर वाइब्रेशंस आ रही है, तो हाउ योर सिस्टम्स सिस्टम विल बिहेव व्हेन द ग्राउंड इटसेल्फ इज वाइब्रेटिंग, दैट्स अ टाइप ऑफ फोर्स दैट कैन योर सिस्टम कैन हैव. देन वी आर गोइंग टू सी के आपका सिस्टम कैसे बिहेव करेगा अगर आपके सिस्टम के अंदर मास अनबैलेंस हो. मास अनबैलेंस के ऑफकोर्स वी हैव टॉक्ड अबाउट दिस बिफोर, मशीन्स में भी हमने पढ़ा था, उसमें हमने बैलेंसिंग पढ़ी थी, बट नाउ वी आर गोइंग टू सी लेट्स के अगर सिस्टम बैलेंस नहीं ही हो देन व्हाट हैपेंस टू योर सिस्टम. ठीक है, तो दीस थ्री टाइप्स ऑफ फोर्सिंग फंक्शंस वी आर गोइंग टू टॉक अबाउट एंड दिस देयर विल बी न्यूमेरिकल्स इन दिस, काफी सारी चीजें होंगी. देयर विल बी प्रॉब्लम्स व्हिच विल बी डिजाइन प्रॉब्लम्स, तो वी कैन एक्चुअली नाउ गेट टू पॉइंट्स वेयर वी कैन से ओके ठीक है, इस मशीन में इतनी वाइब्रेशंस है, मुझे ग्राउंड को आइसोलेट करना है सो दैट ग्राउंड फ्लोर मेरा खराब नहीं हो. कैन वी डिजाइन एन आइसोलेशन पैड फॉर दिस मशीन सो दैट द वाइब्रेशंस आर लिमिटेड बाय दिस मच अमाउंट. तो वी आर गेटिंग टू दैट पॉइंट व्हेन वी कैन स्टार्ट अप्लाइंग द कॉन्सेप्ट्स दैट वी आर एक्चुअली स्टडीइंग. ठीक है, तो लेट्स सी के व्हाट वी नीड टू डू इन दिस पर्टिकुलर टॉपिक. ये टॉपिक के अंदर वी नीड टू सॉल्व बेसिकली द सिस्टम सेम वे जैसे हमने फ्री रिस्पॉन्स किया वैसे हम सॉल्यूशन निकालेंगे. एंड वी आर गोइंग टू टॉक अबाउट रेजोनेंस फॉर द फर्स्ट टाइम, विल सी के रेजोनेंस क्या होती है. एंड देन वी विल रिविजिट द बीटिंग फिनोमेना. हमने बीटिंग फिनोमेना पढ़ा था व्हेन वी वर टॉकिंग अबाउट हार्मोनिक मोशन. हमने कहा था दो अगर सिस्टम्स दो वेव्स हो जिनका ओमेगा करीब करीब हो बट नॉट एग्जैक्टली द सेम, देन देयर इज अ बीटिंग फिनोमेना वेयर द एम्पलीट्यूड इंक्रीजेस एंड डिक्रीजेस. एंड फिजिकली बीटिंग फिनोमेना कैन अकर व्हेन योर व्हेन लेट्स से यू हैव अ फोर्स अप्लाइड एट ओमेगा, योर सिस्टम्स नेचुरल फ्रीक्वेंसी इज ओमेगा एन एंड दीज टू आर वेरी क्लोज, द डिफरेंस इज वेरी स्मॉल. तो आपका फ्री रिस्पॉन्स और आपका फोर्स रिस्पॉन्स दे स्टार्ट इंटरैक्टिंग विद ईच अदर एंड दिस कॉजेज बीटिंग फिनोमेना एंड इट इज पॉसिबल टू एक्चुअली सी दिस थिंग्स इन द हमारे जो लैब इक्विपमेंट्स है उधर भी. इफ यू ट्यून इट जस्ट राइट यू कैन गेट दैट वी आर नॉट देयर व्हेन वी आर व्हेन वी देयर इंशाल्लाह वी विल बी एबल टू एक्चुअली सी दिस एज़ वेल. ठीक है, तो दैट्स द टॉपिक. ठीक, फोर्स वाइब्रेशंस में हमारे पास एक्सटर्नल एनर्जी आ रही है तो वी नाउ नो लॉन्गर आर डिपेंडेंट ऑन ओनली इनिशियल कंडीशंस. द रिस्पॉन्स इज नॉट गोइंग टू डाई आउट दिस टाइम अराउंड सिंस देर इज एक्सटर्नल एनर्जी. तो इवन विद डैम्प्ड सिस्टम योर रिस्पॉन्स इज गोइंग टू लुक लाइक दिस बिकॉज द एनर्जी इज कमिंग फ्रॉम द आउटसाइड. ठीक है, तो ओके, द एक्सटर्नल एनर्जी कैन बी इन द फॉर्म ऑफ फोर्स, इट कैन बी इन द फॉर्म ऑफ अ डिस्प्लेसमेंट, इट कैन बी हार्मोनिक नॉन हार्मोनिक पीरियोडिक हो ए पीरियोडिक हो रैंडम हो कुछ भी हो सकती है. हम लोग मेनली पीरियोडिक फोर्सेस की बात करेंगे, विल नॉट टॉक अबाउट नॉन पीरियोडिक फोर्सेस. ठीक है, बल्कि हम सिर्फ हार्मोनिक पे फोकस करेंगे which is in the form of sine and cos. तो हम जो भी force को study कर रहे होंगे किसी भी type की, चाहे वो mass imbalance हो या base excitation हो कुछ भी हो, they will be harmonic mainly. But in reality, any response, any type of force can influence your system. ठीक है, harmonic response is basically when you have a harmonic excitation. तो अगर आप एक किसी भी किस्म की harmonic force apply करेंगे, harmonic force is any force of this form. और cos, sin और cos, doesn't really matter. ठीक है, it can always be interchanged. We now know that, right? Sin और cos आपस में interchange हो सकते हैं. Any force of this form is called harmonic excitation, and the response of this case is known as a harmonic response. ठीक है, तो हमारा objective ये हम harmonic response निकालना चाह रहे हैं. The response that we had so far, free response, that is now
called a transient response. This is a time dependent response based on the initial conditions. This is a transient response. Kyun transient response hai? Because aapke paas this response actually for a damped system dies out. ठीक है, बट आपका जो फोर्स रिस्पॉन्स है वो चलता रहता है. तो आप विल सी इन दिस स्लाइड, अभी ये चीज हो सकता है थोड़ी क्लियर नहीं हो, दिस विल बी मेड वेरी क्लियर एज वी मूव ऑन, कि आपके पास अब रिस्पॉन्स दो रिस्पॉन्स होंगे जो दोनों प्रेजेंट होंगे सिस्टम में. आपकी इनिशियल कंडीशंस का इफेक्ट भी अवेलेबल है और आपकी फोर्स का इफेक्ट भी अवेलेबल है, एंड द कंबाइंड रिस्पॉन्स इज वॉट वी विल सी इन द सिस्टम. ठीक है ना, इस चैप्टर के अंदर वी विल ओनली फोकस, इस टॉपिक के अंदर मेनली विल ओनली फोकस ऑन एफ नॉट कॉस ओमेगा टी प्लस फाइव एंड एफ साइन ओमेगा टी प्लस फाइव. सिंपल बात कर रहे हैं, फोर्स डायरेक्टली अवेलेबल है. वी आर नॉट सेइंग कि ये फोर्स कैसे आ रही है, वी आर नॉट सेइंग कि ये अनबैलेंस की वजह से आ रही है या कोई कोई कहीं पर कोई डिस्प्लेसमेंट हो रही है जिसकी वजह से कहीं और वाइब्रेशन हो रही है उसकी वजह से फोर्स आ रही है. वी आर नॉट टॉकिंग अबाउट दैट राइट नाउ. वी जस्ट आर कंसर्न्ड दैट कि एक फोर्स है, कि हार्मोनिक फोर्स है सिस्टम के ऊपर अप्लाई हो रही है एंड इसका रिस्पॉन्स क्या होगा. लेटर ऑन विल सी के हाउ दीज फोर्सेज कैन बी जनरेटेड, कि बेस से कैसे आ रही होती है और मास एंड बैलेंस से कैसे आ रही होती है. तो दिस विल कम अप. राइट नाउ देयर इज अ फोर्स एंड दिस इज कॉजिंग अवर सिस्टम टू वाइब्रेट, दैट्स व्हाट वी आर टॉकिंग अबाउट. ठीक है, इक्वेशन लेफ्ट हैंड साइड सेम है, राइट हैंड साइड में नाउ वी हैव अ फोर्सिंग फंक्शन. ठीक है, तो देयर इज अ फोर्स एंड अगर आप इसकी फ्री बॉडी डायग्राम देखेंगे तो वी हैव द एग्जैक्ट सेम थिंग. तो एम एक्स डबल डॉट इज इक्वल्स टू समेशन एफ, समेशन एफ के अंदर वी हैव माइनस के एक्स माइनस सी एक्स डॉट प्लस एफ. ठीक है, तो दिस गोज टू द अदर साइड, दिस गोज टू द अदर साइड, एफ रिमेन्स ऑन द राइट हैंड साइड. तो इट बिकम्स एम एक्स प्लस एम एक्स डबल डॉट प्लस सी एक्स डॉट प्लस के एक्स इक्वल्स टू एफ. दिस इज अवर इक्वेशन. सही है, सोल्यूशन जो हमारा होगा, दैट सोल्यूशन हैज टू पार्ट्स. एक को हम कहते हैं आपका होमोजेनियस सोल्यूशन और द ट्रांजिएंट सोल्यूशन, और एक पर्टिकुलर सोल्यूशन होता है. दिस टर्मिनोलॉजी इफ यू कैन रिमेंबर क्लिक कर रही होंगी कुछ, जब भी ऑर्डिनरी डिफरेंशियल इक्वेशन के सोल्यूशन कर रहे होते हैं तो वी आर टॉकिंग अबाउट दीज टू सोल्यूशन. एक आपके पास होमोजेनियस सोल्यूशन होता है और एक पर्टिकुलर सोल्यूशन होता है. हमारी जो सिस्टम के टर्म्स में दीज बिकम ट्रांजिएंट एंड स्टेडी स्टेट सॉल्यूशन. ट्रांजिएंट सॉल्यूशन इज द पार्ट व्हिच इज ड्यू टू द इनिशियल कंडीशंस एंड दे डाई आउट बिकॉज ऑफ डैम्पिंग, बट स्टेडी स्टेट सॉल्यूशन इज द पार्ट व्हिच इज ड्यू टू द फोर्स इटसेल्फ एंड दिस डज नॉट डाई आउट. तो दिस गोज ऑन फॉर एवर एज लॉन्ग एज योर फोर्स इज अप्लाइड, आपका जो स्टेडी स्टेट सॉल्यूशन है वो चलता रहेगा. ठीक है, तो दिस इज व्हाट वी हैव. होमोजेनियस सॉल्यूशन जो है, इट्स अ सॉल्यूशन ऑफ द सेम पार्ट जो आप अभी तक करते हुए आए, द पार्ट वेयर देयर इज नो फोर्स, दिस इज बेसिकली होमोजेनियस सॉल्यूशन. तो दिस इज ऑलरेडी देयर, वी नो दिस ऑलरेडी. ठीक है, अब आवर जॉब नाउ विल बी टू फोकस ऑन दिस नेक्स्ट पार्ट. तो अभी मैं कोई भी सॉल्यूशन नहीं कर रहा, कुछ नहीं कर रहा, जस्ट वांट टू टॉक अबाउट कि हाउ दीज टू आर एक्चुअली एडेड टूगेदर. दो सोल्यूशन है, दोनों मिलकर आपके पास कंप्लीट सोल्यूशन एड कर प्रोड्यूस करें. तो आपके पास एक सोल्यूशन है जिसमें आपके सिस्टम में फोर्स अप्लाई हो रही है और कोई इनिशियल कंडीशन नहीं है, सिर्फ फोर्स की बात हो रही है, कोई इनिशियल कंडीशन नहीं, इसकी वजह से एक सोल्यूशन आ रहा है. दिस इज कॉल्ड द फोर्स रिस्पॉन्स और द स्टेडी स्टेट सोल्यूशन और द पर्टिकुलर सोल्यूशन. एक सोल्यूशन है जिसमें कोई फोर्स नहीं है और इनिशियल कंडीशन है. ये पिछले टॉपिक का काम है सारा, ये हमारे पास ऑलरेडी डेवलप्ड सॉल्यूशंस है, वी विल नॉट रीडू द सॉल्यूशन, वी ऑलरेडी हैव द सॉल्यूशंस. ठीक है, अब जो टोटल सॉल्यूशन है इट्स जस्ट द सम ऑफ दीज टू सॉल्यूशंस. सही, एक और इसकी रिप्रेजेंटेशन यहाँ पे हुई है कि आपके पास एक होमोजेनियस सॉल्यूशन है, ट्रांजिएंट सॉल्यूशन है, डैम्प्ड सिस्टम था सॉल्यूशन है, इट इज डाइंग आउट विद टाइम, इवेंचुअली इट डाइज आउट. एक पर्टिकुलर सॉल्यूशन है स्टेडी स्टेट, दिस गोज ऑन फॉर एवर. The total solution, the combined solution is the sum of these two. ठीक है, इन दोनों का सम है. तो आपके पास जो भी ये जो डैश पे शो हो रहा था, this is this thing here. ठीक है, और इसके अंदर हमने अपने original solution को add करा दिया, तो we are getting this black line here, which is the total solution of the system. And what you will find it is के आप लोग जैसे जैसे ये सॉल्यूशन डाई आउट होने लगता है, द
तो द डिफरेंस बिकम्स नेग्लिजिबल. इवेंचुअली अ पॉइंट कम्स व्हेन योर स्टेडी स्टेट सॉल्यूशन इज द ओनली सॉल्यूशन दैट एग्जिस्ट. आपका होमोजेनियस सॉल्यूशन डाई आउट हो जाता है बिकॉज ऑफ डैम. ठीक है, तो वी आर नॉट एक्चुअली गोइंग टू डू एनीथिंग राइट नाउ. हम इस चीज को अगली क्लास में रिस्टार्ट करेंगे एंड विल सी हाउ वी कैन सॉल्व दिस थिंग. विल टॉक अबाउट रेजोनेंस, विल टॉक अबाउट बीटिंग फिनोमेना एंड विल सी हाउ वी कैन एक्चुअली प्रोसीड फर्दर. ठीक है, तो एनी क्वेश्चन इन दिस प्लीज आस्क, अदरवाइज आई एम डन विद दिस लेक्चर. कोई भी क्वेश्चन हो तो पूछ लीजिए प्लीज. ओके, तो लेट्स एंड दिस थिंग देन. कोई क्वेश्चन हो तो प्लीज यू आर ऑलवेज फ्री टू कॉन्टेक्ट मी. ठीक हो गया, इंशाल्लाह थर्सडे को वी आर गोइंग टू कंटिन्यू. लुक फॉर एन असाइनमेंट ऑनलाइन. ठीक है, और प्रिपेयर फॉर स्टार्ट प्रिपेयरिंग फॉर अ क्विज एज वेल बिकॉज अगले वीक में देर विल बी अ क्विज एंड द टॉपिक्स विल बी बेसिकली जो आपके फ्री वाइब्रेशन के दो टॉपिक्स हैं अनडैम्प्ड डैम्प्ड और लॉगरिथमिक डिक्रीमेंट वाले टॉपिक. दीज विल बी द टॉपिक्स दैट विल कम. सो थ्री टॉपिक्स. ठीक है, तो स्टार्ट प्रिपेयरिंग फॉर अ क्विज. टू द असाइनमेंट. असाइनमेंट इटसेल्फ इज नॉट डिफिकल्ट. द असाइनमेंट इज जस्ट थ्री न्यूमेरिकल्स एंड जस्ट मेक श्योर कि आपके कॉन्सेप्ट्स क्लियर हो. असाइनमेंट में जो एक सवाल है वो थोड़ा सा मुश्किल होगा, आई अंडरस्टैंड. ठीक है, बट प्लीज मेक श्योर दैट यू अंडरस्टैंड एंड देन डू द प्रॉब्लम. डोंट जस्ट कॉपी फ्रॉम समबडी. मास बेटा कोई क्वेश्चन है पूछ लीजिए. सर मैं बोल रहा था असाइनमेंट की डेडलाइन थोड़ी सही दीजिएगा बस. नेक्स्ट वीक ही होगी. क्यों, तीन सवाल है ना मंडे. ठीक है, थ्री क्वेश्चंस मंडे. उसके बाद कर दीजिएगा डेडलाइन. क्विज के बाद कर दूं डेडलाइन. ठीक है, क्विज के बाद कर देता. आई एम नो इश्यू विद दैट. ठीक है, बोथ को कर देते, बोथ को कर देंगे डेडलाइन. सही है, ओके सर. ओके चलो बेटा. एवरीथिंग विल बी ओपन बुक एज ऑफ नाउ एंड वी डू नॉट एक्सपेक्ट एटलीस्ट पर्सनली. दिस इज जस्ट अ पर्सनल ओपिनियन. आई डोंट थिंक एनीथिंग इज ओपनिंग इन जनवरी. द सिचुएशन इज नॉट गुड. ठीक है, मैं खुद इस वक्त क्वारंटीन में बैठा हूँ, गला खराब हुआ है एंड आई एम लॉक्ड इन अ रूम. ठीक है, सो आई डोंट थिंक the situation is improving. So the operating protocol right now is that everything is open book, open notes. Even if, let's say, even if everything opens up, I will not suddenly switch to closed book. You need to understand that. Yehi cheez maine summer mein bhi ki thi. The exam were on campus, but the students were told they can bring anything they want. They want to bring their assignments, they want to bring their notes, they want to bring their laptops, whatever they want to do, they can bring. So although we do not believe that anything is opening, but let's say it does open, you can prepare yourself considering that everything is going to be open book and open notes. Theek hai, to just work based on that. And that's usually what is being done everywhere else in the world. मैंने अपने undergrad में normally मैंने 60-70% papers जो है वो open book दिए थे at 10 how many years ago is that, like 13-14 years ago. ठीक है, तो so open book, open notes, consider this our normal operating procedure for this semester. Okay, ठीक हो गया बेटा. तो लेट्स एंड दिस थिंग. प्रिपेयर फॉर अ क्विज, लुक आउट फॉर द असाइनमेंट. क्विज वन के मार्क्स इंशाल्लाह आज विजिबल हो जाएंगे. क्विज इज चेक्ड बट द मार्क्स विल बी मेड विजिबल टू यू गाइस टुडे इंशाल्लाह. असाइनमेंट वन अभी तक चेक नहीं हुआ, मेरी तबीयत कुछ डाउन चल रही है तो मैं उसको नहीं कर पाया. क्विज मैंने कर लिया था बट विल सी, आई ट्राई टू डू दैट एज वेल इंशाल्लाह इन द कमिंग. थैंक यू वेरी मच. अल्लाह हाफिज़.